सबसे पहले एक दरख्वास्त है, एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें, एक मरतबा सूरह फातिहा, तीन दफा सूरह इखलास, फिर दुरूद पाक। اللهم صل على محمد وعلى محمد یہ ہم نے کلام پاک پڑھا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا اجر عطا فرمایا ہے اور ہم اللہ کے عطا کیے ہوئے اس اجر و ثواب کو ہدیہ کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، ہدیہ پیش کرتے ہیں۔ حضور ہماری دعا کے محتاج نہیں ہیں، حضور کے توسل سے دراصل ہم اپنی مغفرت کے طالب ہیں، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے آپ کی ازواج مطہرات امہات المومنین، ٹھیک، بنات طاہرات، احفاد، آپ کے نواسے، آپ کی نواسی، اہل بیت، آپ کے خاندان کے تمام، آپ کے داماد، آپ کے سسر، اور تمام شہدائے کربلا، شہدائے بدر و احد، اور تمام غزوات کے شہداء صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین، ہم ان کی خدمت میں یہ ثواب کا ہدیہ پیش کرتے ہیں تاکہ ہماری مغفرت ہو جائے اور شہدائے کربلا سے ہماری نسبت ہو جائے اور اللہ تبارک و تعالی جو ہے ہماری مغفرت فرما دے۔ تو یہ ہم نے اصال ثواب کر دیا۔ الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ومن علينا بإكمال الدين وإتمام النعمة وختم النبوة والتوريث بالخلافة والتبليغ الكتاب والسنة والارتضاء لنا بالشريعة الحنيفية السمحة الآخرة فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه۔ الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وقائدنا الأعظم والنبي الأكرم والرسول الأفخم محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا إمام بعده ولا أمة بعد أمته وسيد الخلائق والبشر محمد عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين ایک درود پاک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درود پاک کے بارے میں ارشاد فرمایا ابو داؤد شریف میں روایت ہے کہ جو مومن میری اور میرے خاندان کی نیت کر کے یہ درود پاک پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو برابر تول دے گا اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد مؤمنین کرام وقت بہت ہو چکا اور مجھے خوشی ہے کہ جو کچھ میں عرض کرنا چاہتا تھا میرے پیش رو میرے عزیزوں نے فاضل مقررین نے علماء نے بڑی تفصیل کے ساتھ بڑے عالمانہ انداز میں آپ کو ساری باتیں سنا دیں بتا دیں اس مجلس کا مقصد کسی ایک عنوان پر گفتگو کرنا نہیں ہے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 56 برس کی تقریباً آپ کی زندگی ہے تو آپ کی حیات طیبہ کا جو اختتام ہے وہ شہادت عظمیٰ ہے لیکن یہ جو آپ کے 50-51 برس زندگی کے گزرے ہیں اس سب کو ہم بھلا دیں ہمیں کہہ دیا انہوں نے امت کو کیا عطا کیا اصل تو اس کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ان کی گھریلو زندگی ان کی اجتماعی زندگی ان کی سیاسی زندگی ان کی سماجی زندگی دین پر استقامت دین کے حکموں پر عمل صحابہ کے ساتھ محبت صحابہ کی ان سے محبت اور پوری امت کی ان کے ساتھ محبت تو یہ سارے موضوعات ہیں تو دین ہمیں صحابہ سے ملا نا تو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہے اس لیے کہ نسبت بھی ان کے ساتھ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو میں کوشش کروں گا کہ اس موضوع پر مختصر میں بات کروں تو آج کی گفتگو کے جو عنوانات میں نے طے کیے تھے اس میں سب سے پہلی بات عقیدہ ختم نبوت ہے اور ہماری ذمہ داریاں اور دوسری بات تھی مقام صحابہ و اہل بیت اور تیسرا عنوان تھا شہادت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آخری بات جو چوتھی تھی کہ اس سانحہ عظیم ہے اس پر پوری امت کا موقف اور اس موقف کو جمہور امت کے موقف کو تسلیم کرتے ہوئے ہمارا موقف اور اس کی تائید اس کی حمایت اس موقف کی جس پر پوری امت کا اجماع ہے تو یہ چار عنوانات ہیں تو پہلی بات میں نے جو آیت کریمہ پڑھی دین مکمل ہو گیا اللہ فرماتے ہیں میں نے آج کے دن تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا
और इस्लाम को बतौर दीन के तुम्हारे लिए पसंद किया, तो जो अकायद हैं जिन पर गुफ्तगू तफसील से हो गई है, जो अकीदा है उसकी बुनियाद कुरान है, उसकी बुनियाद नबूवत और रिसालत है, उसकी बुनियाद वही है, ठीक है, उसको हम सब मुसलमान पूरी दुनिया के मानते हैं तो मुसलमान हैं। दूसरी बात है वाकयात तारीखी जो तब से पेश आ रहे हैं आज तक, वाकयात का तसलसल है और क़यामत तक जब तक ये दुनिया कायम है वाकयात होते रहेंगे, इनका अकायद से कोई ताल्लुक नहीं है, अकायद से कोई ताल्लुक नहीं है, तारीख के वाकयात हैं, होते हैं, होते रहेंगे, तो दीन मुकम्मल हो गया। इन वाकयात को जो भी हैं हम दीन के अंदर दाखिल करेंगे तो जैसा आप सुन चुके हैं तो बिदअत है, वो बिदअत है, दीन दीन के अंदर जो नई चीज भी हम शामिल करेंगे चाहे वो कौल है चाहे वो अमल है, तो अकीदे तय हो गए, ये अकायद हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें अकीदा दे दिया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, मकान मोहम्मद अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाके रसूल अल्लाह वखातमुन नबिय्यीन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, बच्चों के थे, बच्चे फौत हो गए, मर्दों में से किसी के हकीकी वालिद नहीं हैं, वलाके रसूल अल्लाह लेकिन अल्लाह के रसूल हैं, वखातमुन नबिय्यीन, फिर वजाहत फरमाई कि नबियों का सिलसिला ख़त्म करने वाले हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं। तो ये अकीदा है जो कुरान से मिला। कुरान की तशरीह कौन कर रहा है? जिस हस्ती पर कुरान नाजिल हुआ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये फराइज़ नबूवत में है और नबी अपने फर्ज में कोताही नहीं कर सकता, मुमकिन ही नहीं है किसी नबी ने कोताही नहीं की। अभी आप सुन रहे थे इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का वाकया, उन्होंने फर्ज में कोताही नहीं की, इमाम अबू हनीफा ने फराइज के अंदर कोताही नहीं की, आज कभी कोई हक पर कायम रहने वाला आलिम जो है वो भी अपने दीनी फरीजा के अंदर कोताही नहीं करेगा, ये तवारुस है, वरासत है। जो नबी बरहक नबी खातिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वरासतन उम्मत को मुंतकिल हुई है, हक पयोही, हक बयानी, हक पर इस्तकामत, इजहार हक, अल्लाह अकबर। तो हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फराइज नबूवत में कोताही नहीं की, दीन को खोला, बयान किया और कुरान की सारी आयात जो हैं वो उम्मत को समझाई। तो इस आयत की तशरीह में गो के 200 से ज़ायद अहादीस हैं ख़त्म नबूवत के उन्वान पर, मैंने एक हदीस पढ़ी, अना आखिरुल अंबिया व अंतुम आखिरुल उमम, मैं नबियों में आखिरी नबी, तुम उम्मतों में आखिरी उम्मत, मेरे बाद नबी कोई नहीं, तुम्हारे बाद उम्मत कोई नहीं, अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी के बाद ही। फिर तशरीह की, वजाहत की, एक जुमला काफ़ी था कि मैं नबियों को ख़त्म करने वाला हूँ, उन सिलसिले को, आखिरी नबियों ने खातमुन नबिय्यीन, लेकिन अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से दूसरा जुमला जारी फरमाया, ला नबी या बादी, नहीं है कोई नबी मेरे बाद, कि कोई शक और शुबा बाकी न रह जाए। तो इसी तरह कुरान करीम की जितनी भी आयात हैं खत्म नबूवत पर हमारा ईमान है और उस पर पूरी उम्मत की जिम्मेदारी है, फ़राइज में शामिल है कि इस अकीदे को बयान करते रहें। जैसा कि अभी आपके सामने बात हो रही थी, मुझे उसी का हवाला देना है, बड़ी खूबसूरत बातें हुई, जो जंदका है, जो इल्हाद है, जो इर्तिदाद है, वो चाहे फिक्री हो चाहे अमली हो, तो उसका रास्ता रोकने के लिए हमारे पास किताबुल्लाह है, हमारे पास हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारे पास सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हमारे पास इजमाए उम्मत यानी सहाबा का कौल और अमल है, जो तवातुर है, तवारुस है, तसलसल है,
उसमें कहीं रास्ते में रुकावट नहीं है। जैसे दीन नाजिल हुआ सहाबा ने वैसे ही हम तक पहुंचाया, तरोताज़ा है, फ्रेश है दीन इस्लाम हमारे पास, बगैर किसी मिलावट और बगैर किसी गड़बड़ के। तो इस अकीदे को बयान करना ये हम मुसलमानों के फ़राइज़ में शामिल है, बयान करते रहें ताकि जो मुल्हिदीन का, ज़िंदीकीन का, मुर्तदीन का जो नुक्ता नज़र है और उनकी जो मेहनत है वो हमारी आइंदा नस्लों, हमारे नौजवानों, हमारे बच्चों के ईमानों को कहीं लूट डाले। ये हम हमारे फ़राइज़ में शामिल है कि हम अपनी अगली नस्लों के ईमानों को बचाएं, तहफ़्फ़ुज़ करें उसका। ये तालीम है ना, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सिखाई हमें कि बच्चा जब बोलना शुरू करे तो अल्लाह का नाम उसकी ज़बान पर जारी करो। तो आज तसलसल है ना, हर माँ अपने बच्चे को कहती है अल्लाह अल्लाह अल्लाह, उसकी ज़बान पे जारी करवाती है। जब वो अल्लाह कहने लग जाता है फिर कहती है ला इलाहा इल्लल्लाह, जब वो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने लग जाता है फिर उसको पूरा कलमा पढ़ाती है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वो फिर बोलने लग जाता है फिर उसको बाकी कलमे भी याद करवाते हैं, फिर वो चलने फिरने लग जाता है फिर उसको मस्जिद में भेज देते हैं, फिर वो कायदा पढ़ता है, हरूफ शनासी होती है जी, अल्फाज से उसकी मुनासबत होती है, फिर वो लफ्ज़ों को पढ़ भी लेता है, समझ भी लेता है, और फिर वो इल्म का सफ़र जो है अपने अकीदे की हिफाजत का आगे तय करता चला जाता है। उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल हक, और कमा काल अलैहिस्सलाम इल्म हासिल करो माँ की गोद से कब्र की आगोश तक। तो इल्म कभी ख़त्म नहीं होगा, कुरान सबसे बड़ा इल्म कुरान है, इल्म हकीकी है, ये कभी ये किसी भी दौर में नाकाफी नहीं होगा कि मुसलमान ये कहें कि हमारी ज़रूरत पूरी नहीं कर रहा कुरान, हर ज़माने के लिए काफ़ी है, और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत तमाम ज़मानों के लिए काफ़ी है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا। हमने भेजा आपको तमाम लोगों की तरफ, كافة للناس खुशखबरी देने वाला और अल्लाह की नाराजगी और उसके अजाब से डराने वाला बनाकर आपको भेजा। तो तमाम लोग क़यामत तक हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में जैसे फरमाया ना कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, के कहो ना कि मैं लोगों के रब की पनाह में आता हूं। तो अल्लाह ताला मक्का के लोगों के रब नहीं है, सिर्फ मदीना के लोगों के रब नहीं है, या सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के रब नहीं है, पूरी कायनात के इंसानों के रब बिन्नास, मलिक इन्नास, इलाह इन्नास। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया काफ़तल लिन्नास, तमाम लोगों की तरफ आपको भेजा। तो हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत काफ़ी है कुरान समझने के लिए और कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने के लिए। तो अल्लाह ताला ने हुज्जत ये पूरी की। अब दूसरा नुक्ता ये है मकाम सहाबा के, उसके लिए एक सोसाइटी तश्कील दी जाए कि जो क़यामत तक आने वाले तमाम ज़मानों के लिए एक नमूना और एक आइडियल सोसाइटी के तौर पर मौजूद रहे, उसका इनकार मुमकिन ना हो। दीन पर अमल कैसे करना है? तो सहाबा ने बताया हमें कि हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज जो सीखी है वो ये है, ये पढ़ना है नमाज में, इस तरह अदा करनी है, हज ऐसे सीखा है, रोज़ा ऐसे सीखा है, जिहाद ऐसे सीखा है, हुकूमत करनी ऐसे सीखी है, सियासत, मईशत, इक्तिसाद, तिजारत,
हमारी खानगी जिंदगी, हमारी इज्तमाई जिंदगी, हमारे तमाम मामला हमने हुजूर सलाम से ऐसे सीखे हैं जो हम तुम्हें मुंतकिल कर रहे हैं। तो सहाबा ही नबूवत के गवाह हैं, सहाबा ही आमाल नबूवत के गवाह हैं, सहाबा ही कुरान के गवाह हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने कुरान जमा किया, फारूक आज़म ने कुरान जमा किया, उस्मान ज़ुनुरैन रज़ी अल्लाह तआला ने कुरान जमा किया, तमाम मसाहिफ जमा करके एक मुसहफ पर पूरी उम्मत को इकट्ठा कर दिया, और जितने भी मसाहिफ जमा किए थे किसी में भी इख्तलाफ नहीं था। एक एक आयत पर तीन तीन सहाबा की गवाहियां ली हैं सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह तआला ने कि ये जो इसने सुनाई है लिखी हुई लेके आया है किसी और के पास भी है, कहा मेरे पास यही है। लफ्ज़ से लफ्ज़ मिलाया, हर्फ से हर्फ मिलाया, किरात से किरात मिलाई, और फिर कहा कि अब ये ठीक है, ये बाकी एक तरफ रख दो। यूं जमा करके उस मुसहफ को उम्मत के सामने पेश कर दिया। वो मुसहफ आज भी मौजूद है, और कोई और मुसहफ दुनिया में नहीं है। अगर कोई उसको लेकर छुप गया है तो आए बाहर ले आए, आ जाए ले आए उसको बाहर। नबी का मुसहफ तो दुनिया के सामने है, नबी का मुसहफ तो उस्मान के हाथों में था, उस्मान का खून उस मुसहफ पर गिरा है। फसा यकफी कहुमुल्लाहु वहुवस समीउल अलीम। तो हुजूर ने सहाबा से मोहब्बत की, मोहब्बत की है, और फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 ग्रोह हो जाएंगे, एक हक पर होगा। ये आधी बात सुनाते हैं मुल्हिदीन। मुल्हिदीन जो हैं वो आधी हदीस सुना के मुसलमानों से ईमान लूटते हैं कि जनाब हुजूर की हदीस है 73 फिरके हो जाएंगे तो कौन सा हक पर होगा। उसके बाद ये होता है बट आई थिंक जो मैं समझता हूँ वो ये हक पर है, दूसरा कहता है नहीं जो मेरी थिंकिंग है वो ये हक पर है, चौथा कहता है नहीं ये, पांचवा कहता है ये। तो वो जितने आदमी हैं उतने ही हक हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को आधा बयान करके धोखा दिया गया। यही हमने अपनी नई नस्ल को सुनाना है, उनको बताना है कि अगला जुमला भी साथ सुनाओ। सहाबा सवाल करते थे, सहाबा के सवालात से दीन हम तक पहुंचा है। यार सुनला वो जो एक हक पर होगा वो कौन होगा, कौन होगा वो? फरमाया मा अना अलैहि व असहाबी, जो मेरे तरीके पर होगा, जो मेरे सहाबा के तरीके पर होगा वही हक पर होगा। खत्म बात। हमने तो अल्लाह को भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाने पर हमने माना है, हम नहीं जानते अल्लाह क्या है, उसका क्या तसव्वुर है, क्या वजूद है, हमें कुछ पता नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वहदहु ला शरीक अल्लाहु ला इलाहा इल्लहुल हय्युल क़य्यूम, हमने मान लिया बस खत्म बात। सहाबा ने माना, माशाल्लाह बेशक बेशक, बस सदाकत है सिद्दीक जिंदाबाद, अदालत है फारूक जिंदाबाद, अदालत है उस्मान जिंदाबाद, अदालत है अली जिंदाबाद, सियासत है माविया जिंदाबाद, हरामत पे छा गया माविया। बस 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 हो गया, जज़ाकअल्लाह खैर। तो अल्लाह ताला ने जहां अपने नबी पहले अपना तारुफ कराया अल्लाहु ला इलाहा इल्लहुल हय्युल क़य्यूम, फिर अपने नबी का तारुफ कराया, फिर नबी के सहाबा का भी अल्लाह ने तारुफ कराया। एक तारुफ तो यह कराया माकान मोहम्मद को वला के रसूल व खातम नबी। अब आगे फिर दूसरा तारुफ है, वहां अल्लाह ताला ने अपने नबी और उनके असहाब को दोनों का जिक्र इकट्ठा किया है कि इन इस जमात को नबी से कोई जुदा नहीं कर सकता। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل الله نے ایک تو یہ بتایا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ جو ان کے ساتھ ہیں والذین معہ جو ان کے ساتھی ہیں جو ان کے ساتھ ہیں یہ کفار کے لیے شدید ہیں جہاں کافر سامنے آئے گا یہ اکٹھے ہو جائیں گے ڈٹ جائیں گے سارے مل کے کفر کا مقابلہ کریں گے کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے کوئی مفاہمت نہیں کریں گے پوری ایمانی اور جسمانی قوت کے ساتھ مزاحمت کریں گے جان جاتی ہے چلی جائے دے دیں گے مال جاتا ہے اولاد چھوڑتی ہے ماں باپ چھوڑتے ہیں وطن چھوڑتا ہے سب چھوڑ دیں گے نہ مجھے چھوڑیں گے نہ میرے نبی کو چھوڑیں گے والذین معہ لیکن جب ہم تاریخ کے ذریعے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں میرے ایک دوست بھائی ہیں موجود ہے یہاں کل وہ کہہ رہے تھے مجھے ایک بات انہوں نے کہی بڑی خوبصورت بات تھی کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ تاریخ کیسے پڑھنی ہے مطالعہ تاریخ جو ہے اس کا اصول کیا ہے آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہے یا غور و فکر کر کے اس کو پڑھنا ہے اور قرآن و سنت کے سامنے رکھ کے اس کو میچ کرنا ہے کہ جو اس کے ساتھ مل جائے گی مان لیں گے جو نہیں ملے گی چھوڑ دیں گے تو جب ہم قرآن کو صحابہ کو تاریخ کی روشنی میں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں جو میری تمہاری لکھی ہوئی ہے تو پھر انکار حدیث بھی آ جاتا ہے پھر الحاد بھی آ جاتا ہے پھر زندقہ بھی آ جاتا ہے پھر ارتداد بھی آ جاتا ہے پھر بدعت بھی آ جاتی ہے پھر رسوم اور رواج بھی آ جاتے ہیں وہ سب دین بن جاتا ہے وہ سب دین بن جاتا ہے اور نہ صرف اس کو لوگ کہتے ہیں یہ دین ہے بلکہ منوانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم دین بتاتے چلے جائیں اب اس آیت کریمہ میں اللہ پاک نے صحابہ کی نمازوں کی کیفیات کا ذکر کیا کہ وہ اپنے رکوع میں اپنے سجدوں میں اپنی دعاؤں میں اپنی عبادت میں وہ میرا فضل تلاش کرتے ہیں میری رضا کو تلاش کرتے ہیں میں نے ان کے دلوں کو جانچ لیا اور پرکھ لیا ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ میں نے امتحان لے لیا ان کے دلوں میں کفر کی گناہ کی تمام بری باتوں اور برے اعمال کی نفرت ان کے دلوں میں میں نے ڈال دی اور ایمان کی محبت سے ان کے دلوں کو میں نے منور اور مزین کر دیا اور حضور نے دعا مانگی تھی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہم حبب الینا الایمان وزین فی قلوبنا وکرہ الینا الکفر والفسوق والعصیان حضور نے جو دعا مانگی اللہ نے وہی دعا قرآن کے اندر نقل فرما دی کہ لو میرے محبوب جیسے تم نے مانگے تھے ویسے ہی میں نے تمہارے لیے اکٹھے کیے ہوئے یہ لو قبول کرو تم نے عمر مانگا نا یہ لو قبول کرو وہ عمر بن حشام ابو جہل آپ کی شان کے لائق نہیں تھا آپ کی شان کے لائق عمر ہی تھا یہ قبول فرمائے میرے محبوب اور ایسا قبول کیا کہ زندگی میں بھی ساتھ ہے قبر میں بھی ساتھ ہے قیامت کے دن بھی ساتھ اٹھے گا صدیق بھی فاروق بھی تو صحابہ کی پوری جماعت کے اندر یہ سب سے زیادہ سربراہ بردہ یہ شخصیات ہیں
जिनको ये मकाम मिला। तो खैर वापस आ जाऊँ, तो अल्लाह ताला ने सहाबा के मकाम को कुरान के अंदर बयान कर दिया। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं, एक हदीस है ना, सहाबी का नजूम तुम सहाबा सितारों की मानंद हैं, जिसके पीछे चलोगे हिदायत पाओगे, राह मिलती है सबको तारों से और हिदायत नबी के यारों से। तो अब तो सितारों से हम किस्मत का हाल मालूम करते हैं, रात को रास्ता नहीं हम मालूम करते। जो पुराने बुजुर्ग थे हमारे, हमने देखे हैं वो कि वो रात को बताते थे कि ये सितारा यहाँ आ गया तो इतने पहर गुजर गए, ये वक्त है और ये फलां समत है, मगरब है या मशरिक है। वो समत भी मुतय्यन करते थे, वक्त भी मुतय्यन करते थे, बताते थे। हमने अपने दौर में हज़रत पीर जी सैयद अताउल मुहम्मद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को देखा, उनके पास घड़ी नहीं होती थी, वो सूरज को देखते थे बता देते थे इतना वक्त हो गया है, कहते थे कि शायद कोई एक आध मिनट का फ़र्क हो, तो कभी बिल्कुल एग्जैक्ट होता था, कभी कुछ थोड़ा सा मामूली सा फ़र्क होता था। इसी तरह रात को बता देते थे ये तारा यहाँ आ गया इतने बज गए हैं, देखो घड़ी, हम देखते उतने बज गए होते थे। आज हम किस्मत का हाल मालूम करते हैं, बुर्ज दल्लू और बुर्ज अकरब, हाँ इस्लाम में किसी अकरब की कोई गुंजाइश नहीं है, कोई गुंजाइश नहीं है इसके अंदर। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सितारों की मिसाल दी है सहाबा से, सितारे रोशनी देते हैं, राह बताते हैं, समत बताते हैं, भटकने नहीं देते। यहाँ इस वक्त हमारे हम असर हैं मौलाना मोहम्मद मुगीरा, हमारी जमात के सेक्रेटरी जनरल है, मैं एक सफ़र में था, 20 बरस पुरानी बात है, इससे भी ज़्यादा बल्कि 25 बरस हो गए। तो सुबह की नमाज का वक्त था और अभी रोशनी नहीं हुई थी, हम सफ़र में थे, तो एक तो क़िबले का रुख जो है वो मालूम नहीं हो रहा था कि किस तरफ क़िबला है। गाड़ी रोक थी, उसने कहा पढ़ लो नमाज, मस्जिद भी नहीं थी, सड़क थी। तो मौला ने देखा एक सितारे को, उन्होंने कहा कि ये रुख है, हमने सड़क के किनारे कपड़ा बिछाया, हुजूर से थे जमात कराई, नमाज पढ़ी, गाड़ी में बैठ गए, कुछ रोशनी हुई तो देखा वही रुख था, मस्जिदें नजर आनी शुरू हो गई। ठीक है, तो हुजूर ने फितरी मिसाल दी है सहाबा के, किसी एक का भी दामन थाम लोगे गुमराह नहीं होंगे, इसलिए कि जिस सहाबी का दामन थामोगे वो सीधा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में लाके बिठाएगा और कहीं नहीं लेके जाएगा। हाँ, किसी कार्ल मार्क्स, किसी लेनिन, किसी स्टालिन, किसी ख्रुश्चोव, किसी माओ ज़ेडुंग, किसी तंग तुंग, किसी के पास नहीं लेके जाएगा, सीधा रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लाके बिठा देगा। यहाँ से दीन मिला, यहाँ से तौहीद मिली, यहाँ से कुरान मिला, यहाँ से ज़िंदगी का चलन मिला, ज़िंदगी के अखलाक यहाँ से मिले, यहाँ से हयात और मौत जो है इसका शऊर मिला कि हयात क्या है और मौत क्या है। तो एक और हदीस है, अब देखें तारीख में, जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि तारीख का अकीदे से ताल्लुक नहीं है, अकीदा कुरान में है, अकीदा हदीस में है, अकीदा सहाबा की ज़िंदगियों में है, वो है मिसाल। तारीख में अकीदा नहीं है, वाकयात हैं, फ़लाँ ने यूँ कहा, फ़लाँ ने यूँ किया, फ़लाँ इधर चला गया, फ़लाँ उधर चला गया, भाई हमें इससे क्या, जिधर भी गया कोई नहीं ठीक है। हम देखेंगे कि वो बैतुल्ला शरीफ की तरफ गया है, मदीना तैयबा की तरफ गया है या वाशिंगटन की तरफ गया है, हम ये देखेंगे परखेंगे। तो इख्तलाफ भी हुआ सहाबा का, दीन पर नहीं, अकीदे पर कोई इख्तलाफ नहीं है, कतान इख्तलाफ नहीं है अकीदे पर। हजरत अली और हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हुमा के दरमियान किसास उस्मान पर इख्तलाफ हुआ और सैयदना मुआविया रजी अल्लाह ताला उन्होंने हजरत अली की शान में एक लफ्ज़ भी बुरा नहीं कहा और ना हजरत अली ने उनकी शान में कोई लफ्ज़ बुरा कहा। तारीख में दोनों की गालियाँ लिखी हुई हैं तबरी ने, कि शाम में मिंबर पर अली को गालियाँ दी जाती थी और कूफा में मिंबर पर मुआविया को गालियाँ दी जाती थी। मैं तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि हो सहाबी और गालियाँ दे, सबाबुल मुस्लिम फुसूकुल, हुजूर की हदीस है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मुसलमान को गाली देना फिस्क है, ये भी फिस्क है, ये भी फिस्क है,
किसी पर तोहमत लगाना फिस्क है, किसी पर झूठ बोलना फिस्क है, किसी का हक मारना जुल्म भी है, फिस्क भी है। फिस्क वाला गुनाह है, कुफर नहीं है, फिस्क है। तो मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि अली रजी अल्लाह तआला की पाक ज़बान से गाली निकले। तारीख ने तो सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला की ज़बान से भी गाली निकलवा दी। मैं नहीं मानता। जिस ज़बान को रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूसा हो और अपनी ज़बान जिस ज़बान के साथ मिलाई हो, उससे गाली नहीं निकल सकती, मुमकिन ही नहीं। कुरान की आयात तो जारी होंगी, हदीस की रिवायत तो होगी, दीन की दावत और तबलीग की बात तो होगी, गाली नहीं निकल सकती। तो तारीख झूठी है, मैं नहीं मानता। हो गए इख्तलाफ, हो गया, कोई बात नहीं। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला से जंगे जमल के दौरान किसी ने पूछा, अमीरुल मोमिनीन हम हक पर हैं? फरमाया हक पर हैं। फरमाया मुआविया? फरमाया वो भी हक पर है, अहले शाम भी हक पर है। अमीरुल मोमिनीन क्या फरमा रहे हैं आप? लड़ाई किस बात की है? वो भी हक पर है, हम भी हक पर हैं, लड़ किस बात पर रहे हैं? फिर बातिल कौन है? तो सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, सब कहें रजी अल्लाह तआला अन्हु, फरमाया कि मेरा और मुआविया का अल्लाह एक है, मेरा और मुआविया का कुरान एक है, मेरा और मुआविया का नबी एक है। दीन पर न मैं उस पर बरतरी का दावा करता हूँ, न वो मुझ पर बरतरी का दावा कर सकता है। दीन की नस्बत में हम बराबर हैं, ईमान और अकीदे की नस्बत में। मेरे और मुआविया के दरमियान, अहले शाम के दरमियान, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के किसास पर बदला लेने पर उनकी मजलूमाना शहादत जो हुई, इख्तलाफ हो गया। वो कहते हैं बदला लो, मैं कहता हूँ माहौल नहीं है, हुकूमत मेरे कंट्रोल में नहीं है, ताकत वो नहीं है कि मैं बदला ले सकूं। ताकत मिल गई तो बदला ले लूँगा। हजरत मुआविया फरमाते थे आपको ताकत नहीं है, मुझे ताकत है, आप मुझे हुक्म फरमाएं कि बदला लो, मैं बदला भी लूँगा, आपकी बैत भी करूँगा। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने एक मौके पर फरमाया, जब उनके सामने एक वाक़या था, मैंने कई दफ़ा सुनाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे तो एक पहलवान आया, उसने कहा हुजूर से मुझसे कुश्ती कर लो। हज़रत मुआविया पास बैठे थे, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुआविया ज़रा इससे कुश्ती कर ले, ये मुझसे लड़ने आया, पहले इससे तो लड़ ले। हाँ, ये जो मेरा खादिम है, मेरा खादिम है, कमज़ोर आदमी है, नबी नहीं है, इससे तो लड़ ले। मुआविया उठे और आनन फानन उसको पटक दिया, वो चित पड़ा हुआ था। इस हदीस को नकल किया है हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने इज़ालतुल शिफा में, और उसके चौथे हिस्से में जो फ़ज़ाइल व मनाक़िब सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर मुश्तमिल है, उसका तर्जमा हमारे करीबी ज़माने के एक बुज़ुर्ग जनाब सैयद नफीसुल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने शाया कराया, मैंने उसमें पढ़ी। तो वो बिल्कुल जैसे वो सराइकी में कहते हैं ना, बताल फिर बिन चेते गर्दान थी बिन, तो उसको चक्कर आ गया कि ये इतनी सूरत के साथ, बर्त रफ्तारी के साथ मुझे इसने गिरा कैसे दिया, मैं तो सारी ज़िंदगी ऐसे नहीं गिरा। वो कुछ तो मैं मुजामत करूँ, कुछ थोड़ी बहुत को वक्त लगे, भाई यूँ हाथ लगाया और पटक दिया उठा के। तो नबी अलैहिस्सलाम ने यकीनन महजूज हुए होंगे कि मेरे सहाबी ने, मेरे फिदाकार ने, मेरे जानिसार ने। तो हुज़ूर ने फरमाया जा मुआविया, आज के बाद तुझे कभी शिकस्त नहीं होगी, कभी शिकस्त नहीं होगी तुझे। वक्त बहुत थोड़ा है, नारे चलते रहेंगे, कौम सारी नारों में लगी हुई है। तो जब ये वाकया हज़रत अली को सुनाया ना एक सहाबी ने, ये हदीस सुनाई कि हुजूर ने उसको फरमाया हज़रत मुआविया को कि जा आज के बाद तुझे कभी शिकस्त नहीं होगी, हज़रत अली पर गिरिया तारी हो गया,
फरमाने लगे ऐ काश तू मुझे पहले सुनाता, खुदा की कसम मैं मुआविया से कभी न लड़ता। तो जब नबी ने फरमा दिया इसको शिकस्त नहीं होनी, मैं क्यों लड़ता उससे। और फिर ये आयत करीमा पढ़ी जो जन्नतियों के बारे में कुरान करीम में आयत है कि जन्नती जो है ना जब जन्नत में पहुंच जाएंगे तो आमने सामने तख्तों पर बैठे होंगे, और दुनिया में अगर उनकी आपस में कोई लड़ाई भी हुई होगी ना तो ना उसके दिल में कोई शिकवा होगा ना इसके दिल में कोई शिकवा होगा, उनके दिल में कोई बात होगी नहीं, हम कभी लड़े थे, हमारी कोई नाराजी हुई थी, दोनों अपनी मंजिल पर पहुँच गए। तो वो आयत तिलावत की सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين। फरमाया क़यामत के दिन ऐसे होंगे मुआविया और मैं, अहले शाम और हम दोनों जन्नत में होंगे, आपने सामने बैठे होंगे, और दुनिया की कोई लड़ाई का हमारे दिल में ख्याल भी नहीं होगा ना शिकवा होगा, हमारे दिल साफ है। तो सहाबा के दिल तो वैसे ही साफ थे, अशिद्दा वलल कुफार रुहमाउ बैनहुम, वो दुनिया में भी रुहमाउ बैनहुम थे, आखिरत में भी रुहमाउ बैनहुम। तो उनके बारे में हुजूर सलाम ने, अब ये मैंने किस्सा इसलिए बयान किया कि सहाबा की लड़ाइयों को तारीख का सहारा लेकर बाज मुल्हिद बाज जिंदीक ये कह देते हैं कि क्या है जी इस्लाम की तारीख सिवाय लड़ाइयों के, सिवाय कत्लो गारत गरी के आपस में लड़ते रहे, सफीन और जबल में इतने हजार जो है वो सहाबा जो है वो आपस में लड़ लड़ कर वो कत्ल हो गए, क्या है तुम्हारी तारीख के अंदर। एक तो फैसला हजरत अली ने सुना दिया ना कि हम एक हैं, कुरान ने भी सुना दिया रुहमा बैनहुम है। देखें जिहाद यमामा हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद हुआ, किसी सहाबी ने इख्तलाफ किया था अबू बकर से, कहा नहीं मुसलमतुल कज़ाब मुनकर खत्म नबूवत है, इसके खिलाफ किताल करेंगे, ख़त्म करके दम लिया उसको, ऐसे ख़त्म किया सराय की चादर भी मार छोड़े, उस नस्ल में से कोई बाकी रहने ही नहीं दिया सहाबा ने। 800 सहाबा ने जान दे दी, 700 उसमें हाफिज कुरान थे, लेकिन अल्लाह अकबर अल्लाह शान रिसालत पर हर्फ नहीं आने दिया, नहीं आने दिया, किसी ने इख्तलाफ ही नहीं किया। मुनकरी ने ज़कात है, अमीरुल मोमिनीन का हुक्म आ गया, सारे पीछे खड़े हो गए। तो जितने भी जिहाद हुए सहाबा ने इख्तलाफ नहीं किया आपस में, दीन की दावत है तबलीग के लिए निकले, किसी ने इख्तलाफ नहीं किया। तो तारीख झूठ बोलती है, लड़ाई हुई हो जाती है, दो भाई भी लड़ पड़ते हैं आपस में, बाप बेटा भी लड़ पड़ते हैं, हो जाता है, तो क्या बगैर मुस्लिम हो जाते हैं, मुनाफिक हो जाते हैं, नहीं ऐसा। तो एक हदीस में पढ़ रहा था, नबी इस्लाम ने फरमाया इज़ा ज़ुकिर अल-क़द्र फ़अम्सिकू, जब तकदीर का जिक्र छिड़ जाए तो खामोश हो जाओ, चुप हो जाओ, तुम्हें पता ही नहीं है तकदीर क्या है, क्या कहोगे, अल्लाह के फैसले उसके यहाँ क्या आता है हमें तो कुछ पता नहीं, हम कुछ सोच रहे होते हैं हो कुछ जाता है, हम नफ़ा सोच रहे होते हैं नुकसान हो जाता है, हम नुकसान देख रहे होते हैं नफ़ा हो जाता है, ठीक है। तो जहाँ तकदीर की बात आ जाए खामोश हो जाओ, अल्लाह के सुपुर्द करो, अल्लाह से आफियत मांगो। वइज़ा ज़ुकिरत नुजूमु फ़अम्सिकू, सितारों का जिक्र छिड़ जाए तो खामोश हो जाओ, सहाबा को सितारे करार दे चुके हैं, असहाबी कन जो उनका जिक्र छिड़ जाए खामोश हो जाओ, तुम्हें नहीं पता ये निज़ाम क्या है, जो मर्जी कर लो जितनी मर्जी तुम ताकी कर लो, तुम्हारी दस्तरस और तुम्हारी पहुंच से बाहर है निज़ाम के, तुम उसको तब्दील कर दो। सितारों के रूट्स, चांद का रूट, सूरज का रूट, ज़मीन के रूट्स बदल के दिखा दो, मौसम तुम्हारे कब्जे में नहीं है। अभी हम बाहर मजलिस कर रहे थे, बारिश आ गई, हम अंदर आ गए, तकदीर तो ये है। तो तकदीर का जिक्र छिड़ जाए चुप हो जाओ, अल्लाह की मर्जी, हाजा अमरुल्लाह, को बंदा फौत हो गया, हाजा अमरुल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन,
इसी तरह फरमाया सितारों का जिक्र छिड़ जाए तो खामोश हो जाओ। आगे क्या फरमाया, वइज़ा ज़ुकिरा अस्हाबी फअम्सिकू, मेरे सहाबा का जिक्र छिड़ जाए तो खामोश हो जाओ। हम होते कौन है फैसला करने वाले, उनके अगर इख्तलाफ हो गया तो हम उनके दरमियान बैठे हुए जो हम फैसला करेंगे। उन्होंने लड़ाई भी हो गई, इख्तलाफ भी हो गया, सुलह भी हो गई, सब कुछ निमटा के इस दुनिया से चले गए, वो महफूज भी हैं मगफूर भी हैं। अल्लाह ने उनके ईमानों की भी हिफाजत की, उनके आमाल की भी हिफाजत की, और फिर उनकी मगफरत का ऐलान भी अल्लाह ने साथ कर दिया। खत्म बात। इय्याकुम वमा शजर बैना अस्हाबी, यानी बात को हुजूर खोलते चले जा रहे हैं। सिर्फ यह नहीं है कि उनका जिक्र छिड़ जाए तो चुप हो जाओ, फरमाया उनके दरमियान जो कुछ हुआ, जो उनके दरमियान इख्तलाफ पैदा हो गया, इय्याकुम वमा शजर बैना अस्हाबी, उस पर भी खामोशी इख्तियार करो। उस वक्त जैसे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर उनके दरमियान को किताल भी हो गया तो अल्लाह ताला ने हमारे हाथों को इस बात से महफूज रखा कि हम उस दौर में थे ही नहीं कि हमारे हाथ से अस्तग़फिरुल्लाह को कत्ल होता, तो हम अपनी जबानों को क्यों इस्तेमाल करें, अपनी जबानों को खामोश रखें, क्यों मुलव्वस करें जब हमारे हाथ मुलव्वस नहीं हुए। एक और मिसाल मैं सुनाया करता हूँ। हमारे जामिया खैरुल मदारिस में एक उस्ताद हुआ करते थे, मौलाना अब्दुल मजीद आरिफ रहमतुल्लाह अलैह, बड़े अजीब वाइज थे। तो छोटी सी एक जुमले में बात समझा दी उन्होंने, फरमाने लगे भाई इमाम अगर नमाज में भूल जाए तो उसको लुकमा कौन देगा जमात में, जो जमात में उसके पीछे खड़ा है वो उसको लुकमा दे देगा तो वो नमाज दुरुस्त कर लेगा, सजदा साफ कर लेगा, ठीक है। अगर इमाम साहब ने ये बाहर से जाते हुए सड़क पर किसी आदमी ने यहाँ खड़े होकर देखा कि मैं नमाज पढ़ा रहा हूँ, मैं किसी रुकन में भूल गया हूँ, तो बाहर से उसने मुझे कहा अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह, मैंने उसका लुकमा ले लिया तो मेरी भी नमाज गई, जो मेरे पीछे पढ़ रहे हैं उनकी भी गई, सबकी नमाज बर्बाद हो गई। ये मिसाल सुना के मसला बता के उन्होंने कहा कि सहाबा की एक जमात है जो मोमिनीन कामिलीन है, एक जमात है भाई, उस जमात के अंदर अगर किसी से कोई गलती हुई तो एक दूसरे की इसलाह कर ली उन्होंने, एक दूसरे को कह सुन लिया उन्होंने, झगड़ा हुआ तो सुलह कर ली, फरुद्दुहु इलल्लाहि वर रसूल, कुरान के इस हुक्म पर अमल कर गए हो। फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दुहु इलल्लाहि वर रसूल इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाह, तुम्हारे दरमियान कोई इख्तलाफ और निज़ा और झगड़ा पैदा हो जाए तो फौरन अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ रुजू करो, कुरान क्या कहता है, नबी क्या फरमाते हैं। अगर तुम ईमान वाले हो तो सहाबा तो ईमान वाले हैं, सारे कुरान में 400 से ज्यादा आयात हैं सहाबा के ईमान पर गवाही है, उनके दिलों के ख्यालात पर अल्लाह ने कुरान की आयतें नाज़िल की हैं। उमर के दिल में ख्याल पैदा हुआ, आयत नाजिल हो गई, पर्दा करो, शराब बंद, ये मकाम इब्राहिम पर दो रकात पढ़ो, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला। तो सहाबा के दिलों में जो ईमान की लहरें जो उठती थी, जो करवटें लेते थे, वो अल्लाह उससे भी बाखबर थे, आज भी हैं, क़यामत तक जो कुछ होना है, यालम मा काना व मा यकून, ये अल्लाह ही की सिफत है, जो हो चुका, जो हो रहा है, जो आइंदा होगा, सब उसके इल्म में है। तो उस पर वही आती रही। तो आज हम जमात से बाहर खड़े होकर सहाबा की गलतियों को शुमार कर रहे हैं, जमात से बाहर खड़े होके, जमात सहाबा में नहीं हम, ये खता शुमारी जो है सहाबा की, ये फरीजा मुसलमानों को किसने सौंपा है, सहाबा की गलतियों को शुमार करना और लोगों को बताना। अल्लाह को पता नहीं था हुई गलतियां,
अल्लाह ने माफ कर दी, उन्होंने इस्तिग़फ़ार किया अल्लाह ने माफ कर दी, उनकी बरकत से हमें मालूम हुआ कि गुनाहों पर माफी मांगो अल्लाह से अल्लाह माफ कर देता है। हजरत माइज़ रज़ी अल्लाह तआला से ज़िना हो गया, कोई पुलिस, कोई इंटेलिजेंस, कोई इदारा उनको गिरफ्तार करने के लिए नहीं गया, उसका ईमान ही उसका मुहतसिब था। जो ईमान अल्लाह ने उसके दिल में रोशन और मुजयन किया था, वो खुद हुजूर की बारगाह में हाजिर हो गया, या रसूलल्लाह मैं हलाक हो गया, मैं बर्बाद हो गया, मुझसे ये गुनाह हो गया, मुझ पर अल्लाह की हद जारी करे। हुजूर उसको टालते रहे, और तेरी हालत ठीक नहीं होगी, तेरा इस वक्त को हाफजा ठीक नहीं है, कैफियत ठीक, मुझे मत गवाह बना, चला जाए यहां से। उन्होंने कहा नहीं यार रसूलल्लाह, मैं होशो हवास में हूं, बिल्कुल ठीक हूं, मुझसे ये गुनाह हो गया, अल्लाह का हुक्म जारी करें मुझे संसार करे। हुए संसार, हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐसी तौबा की है माइज़ ने, ऐसी कामिल तौबा की है कि अगर पूरे मदीने पर तकसीम की जाए तो भारी है, पूरे मदीने पर भारी है। एक सहाबी ने आके बताया, मैं पत्थर मार रहा था और वो तकलीफ में दौड़ रहे थे, मैंने गिरा दिया उनको, पत्थर मारो, हुजूर का चेहरा जो है मुतगैर हो गया, गम के आसार हुएदा हुए, भागता था तो भागने देता, निकल जाता। हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही फ़कीहुल उम्मत दारुल उलूम देवबंद के बानियों में हैं, बहुत बड़े आलिम, फ़कीह, मुहद्दिस, अल्लाहु अकबर। उनके खलीफा थे शाह अब्दुल रहीम रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह, तो मेरे परदादा मुर्शिद बनते हैं। हमारे मुर्शिद जो अमीर शरीयत के मुर्शिद थे शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह, और उनके मुर्शिद थे शाह अब्दुल रहीम रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह, और उनके मुर्शिद थे मौलाना मोहम्मद मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह। एक बात उन्होंने कही कि सहाबा के जो आमाल हैं ये तकमील दीन का ज़रिया बने हैं, कि जो हालात आज पेश आ रहे हैं और जो हालात आइंदा पेश आएंगे, चूँकि दीन तमाम ज़मानों के लिए है, वो सब सहाबा पर पेश आ गए, उस पर वईद भी आ गई, बशारत भी आ गई, हुक्म भी आ गए। तो अब जब भी कोई मसला पेश होगा, कोई परेशानी होगी, तो फौरन हम फरुद्दुहु इलल्लाह वर रसूल, कुरान की तरफ जाएंगे, हदीस की तरफ जाएंगे, सुन्नत की तरफ जाएंगे, सहाबा के अमल की तरफ जाएंगे जो नबी की तरबियत के नतीजे में जाहिर हुआ। तो अल्लाह ताला ने तो उनकी गलतियां माफ़ कर दी, लेकिन तारीख ने माफ़ नहीं किया, बड़ी ज़ालिम है तारीख, तारीख ने तो नबी को माफ़ नहीं किया। जी मुझ में हिम्मत नहीं है कि मैं वो बातें सुना सकूं, अस्तग़फिरुल्लाह, तारीख ने नबी को भी माफ़ नहीं किया, इसलिए कि लोगों की लिखी हुई है, वो वही नहीं है। हम हदीस को जब लेके आते हैं तो कितना हम उस पर मेहनत करते हैं, तहकीक करते हैं, जर व तादील है, अस्मा और रिजाल का पूरा हम वो खंगाल डालते हैं पूरे फन को हम, तब जाके हम हदीस को कबूल करते हैं कि हाँ इसकी सनद अब सही हो गई, रावी ठीक है, दरमियान में कोई झूठा नहीं है, कोई रावजी नहीं है, कोई मुनाफिक नहीं है, कोई ऐसा नहीं है जिसकी शोहरत ये सोसाइटी के अंदर है कि ये झूठा आदमी है, ये बातें घड़ता है। तो मुहद्दिसीन का भी उम्मत पर एहसान है, एक एहसान ये किया हदीस हम तक सही पहुंचाई, दूसरा एहसान ये किया जितनी झूठी और घड़ी हुई हदीसें थी वो जमा करके वो बता दिया उम्मत को, ये सब ग्रंथु प्रोग्राम है, सब दो नंबरी है, ये नहीं है हदीस, इसका नसब ही आगे नहीं पहुंचता। तो ये सहाबा का हम पर एहसान है। तो सहाबा को तारीख के जरिए मत समझो, कुरान के जरिए समझो। तो अब तीसरी बात, अहले बैत, कुरान करीम में एक आयत आती है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا। अल्लाह चाहता है घर वालों
नबी के घर वाले हैं, हाँ, हमारे बारे में नहीं है, मौलवियों के बारे में नहीं है, या हम मुसलमानों के बारे में नहीं है घर वाले। अल्लाह चाहता है कि तुमसे गंदगी को दूर कर दे और बस तुम्हें पाक कर दे, यतहिरकुम तत्हीरा। तो वहां तो दुनिया के मफाद का मामूली सा ख्याल आया था, एक ख्याल आया था, उस पर ये आयत आ गई कि नबी की घर वाली हो तुम्हें ये बातें तुम्हें नहीं अच्छी लगती, मैंने तुम्हें, मैं चाहता हूं तुम पाक हो जाओ, बस नबी की हो जाओ, तुम्हारे दिल में कोई और बात आनी ही नहीं चाहिए। हालांकि वो बात कोई गलत भी नहीं थी, क्या अब इतना कुछ आ रहा है, आसाइशें हैं, बहुत जिंदगी आसान हो गई है, कुछ हमें भी सहूलतें मिलनी चाहिए, कुछ फैसिलिटीज हैं, कोई लग्जरी लाइफ हमारी होनी चाहिए, ख्याल आ गए। अल्लाह ने उसको कहा तुम्हारे दिल में कोई बात नहीं आनी चाहिए। अब ये अहले बैत, अल्लामा इब्ने कसीर रहमहुल्ला ने इसकी तफसीर में लिखा है, नज़लत फी निसाए नबी, यह आयत खास तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज, आपकी घरवालियां, आपकी बीवियां, उनके बारे में नाजल हुई। ठीक है, तो अहले बैत का सबसे पहला मिसदाक हुजूर की अजवाज मुतहरात हैं, जो पूरी उम्मत की माएँ हैं, पहला मिसदाक। अब देखें, घर में सिर्फ बीवियाँ ही नहीं होती, बच्चे भी होते हैं, बेटियाँ होती हैं, बेटे होते हैं, दामाद भी घर में आ जाता है, ससुर भी घर में आ जाता है, ठीक है ना, तो ये घर वाले ही होते हैं। उसकी भी मिसाल दे देता हूँ, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर तशरीफ लाए तो काली चादर, काली कमरी जो हम कहते हैं, काली चादर आपने ओढ़ी हुई थी। तो अभी बाहर निकले ही थे तो सैयदना हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ गए, तो हुज़ूर ने फौरन उनको अपनी चादर में ले लिया। अभी वो आए ही थे तो सैयदना हुसैन आ गए, हुज़ूर ने उनको भी अपनी चादर में ले लिया। अभी ये दो फूल जिनको हुज़ूर ने रैहानताया हुमा रैहानताया, ये दुनिया में मेरे दो फूल हैं, मिनत दुनिया, तो दो फूल हुजूर की आगोश में, हुजूर की चादर में आ गए। तो हुजूर के जिगर का टुकड़ा भी, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि सैयदा फातिमा भी उस तीसरे नंबर पे वो आ गई, हुजूर ने उनको भी चादर में ले लिया। अभी वो तीन हुए तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी आ गए, हुजूर ने उनको भी चादर में ले लिया। ठीक है, अब ये सैयदना हसन हुसैन, सैयदा फातिमा और सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दाखिल फरमा लिया। उसके बाद फरमाया, एक तो ये आयत पढ़ी, ये भी पढ़ी, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्ज़ा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। तो नबी की रिदा में, नबी की चादर में आ गए, तो नबी की चादर में तो पाक लोग ही आते हैं, नबी की सोहबत में भी पाक लोग आके बैठते हैं, मुनाफिक नहीं बैठ सकता वहाँ, उठ जाएगा, दिल तंग होगा उसका। तो फरमाया, अल्लाहुम्मा हाउलाई अहली, ए अल्लाह ये मेरे अहल हैं। तो जाहिर बात है बेटी है तो अहल है ना, नवासे हैं तो अहल है, दामाद है तो अहल है, लेकिन एक ही दामाद अहल में नहीं है, उस्मान भी तो अहल है, एक नहीं दो बेटियां थी। हजरत अबुल आस मिक्सम जिनके निकाह में पहली बेटी आई सैयदा ज़ैनब, वो भी तो अहल में है, या उसको बाहर निकाल देंगे? हमें शादी कार्ड आ जाए, शादी कार्ड अगर आ जाए कि मैं मामा होते लिखा हुआ मामा बमा अहल हो या, तो कल अब ऐसे हैं कि बाल बच्चा को छोड़ कर अहल व याल का मतलब मैं ही हूँ, या उसमें से कुछ बच्चों को बाहर निकाल दो कि तुम हमारे याल में नहीं हो,
कुछ को शामिल कर लें, भाई उसने सबको दावत दी है। तो वल्लज़ीना माअहू, जो अल्लाह ने फरमाया मईयत रसूल के अंदर तमाम सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम व रज़ुआन शामिल हो गए, सब के सब शामिल हो गए, किसी को आप बाहर नहीं निकाल सकते, दर्जे अपने अपने हैं, वो अल्लाह ने बना दिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى। ये दर्जे भी अल्लाह ने बनाए हैं, हम पर नहीं छोड़े कि हम तारीख खोल के बैठ जाएं किसने क्या किया, कौन किस दर्जे का है, बना दिए कि वो लोग जिन्होंने मक्का फतह होने से पहले इस्लाम कबूल किया साबिकून अव्वलून हैं, माल खर्च किया, अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, किताल किया, मिन कबलिल फतह वकातल, और वो लोग जिन्होंने मक्का फतह होने के बाद ये सारे फराइज अंजाम दिए बराबर नहीं हो सकते। पहले वाले जो हैं इनका बाद वालों के ऊपर दर्जा ऊंचा है। उलाइका आज़म दरजतन मिन अल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बादु वक़ातलू, बाद में माल भी खर्च किया, जिहाद भी किया, लेकिन पहले वाले उन पर फायक हैं दर्जे में। आगे अल्लाह ताला ने सारी तारीख वारीख, हमारी तहकीक, हमारी रिसर्च फर्क कर दी। वकुल्लुम अदल्लाहुल हुस्ना, पहले वाले हों या बाद वाले हों, सबके साथ हुस्न आखरत का वादा है, सारे बख्शिश बख्शे गए, खत्म हो गई। अब मैं कहता हूं कि नहीं, सैयदना मुआविया के बारे में सबसे ज्यादा मजलूम साबित तो वही है जिसने सबसे ज्यादा फतूहात की, जिसने सबसे ज्यादा इस्लाम की सल्तनत को वसी किया, जिसने सैयदना उमर और उनसे पहले हजरत अबू बकर, फिर हजरत उस्मान, उनकी उस मेहनत को चार चांद लगा के रियासत को मुनज़्ज़म किया और एक फलाही रियासत, वेलफेयर स्टेट दुनिया के अंदर बना के पूरी दुनिया के सामने बतौर रोल मॉडल के उसने पेश किया, कोई फर्क नहीं सकता था, जिसने उस दौर की सुपर पावर रोमन अंपायर के साथ टक्कर ली है, सबसे पहली बहरी जंग की है, हुजूर की हदीस के मिसदाक बने हैं कि जिसने पहली जंग की जन्नती है, वो जद पे हमारे बैतुलमाल में इशराफ कर जाया करते थे, वो किसरा बने हुए थे। एक दिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु गए, अबू बकर ने भी उनको जिम्मेदारी दी, उमर ने भी दी रजी अल्लाह अन्हुमा, उसके बाप को भी गवर्नर बनाया था अबू सुफियान को। वो जो आता है ना खियारुकुम फिल जाहिलियति खियारुकुम फिल इस्लाम इज़ा फ़क़हू, के जमाने कुफर में जो लोग बड़े थे, सरबराबुर्दा थे, सरदार थे, रहनुमा थे, जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो वो फिर भी इस्लाम के अंदर बड़े होकर खड़े हुए, इसलिए कि सलाहियत थी ना। अबू सुफियान भी तो अपनी कौम के सालार थे, सरदार भी थे, सालार भी थे, सिपा सालार भी थे, तो उनको गवर्नर बनाया, दो आंखें दी हैं उसने जिहाद में, दोनों आंखें, पहले एक गई फिर दूसरी गई। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अगर तू चाहे अबू सुफियान के तेरी आंखें लौट आएं तो मैं अल्लाह से दरख्वास्त करता हूँ तेरी आंखों को उठा के लगा देता हूँ और तेरी बिनाई बहाल हो जाए। अर्ज किया नहीं यार रसूल अल्लाह, क़यामत को ही देखना चाहता हूँ, बस ये गवाही होगी क़यामत के दिन कि मैंने अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए अल्लाह की नबी की मईयत में मैंने अपनी आँखों को क़ुरबान किया। अब इसके ईमान पर शक करते हो, तारीख तो कहती है कि डर के मारे इस्लाम कबूल किया अबू सुफियान ने भी और मुआविया ने भी और पूरी बनी उमैया ने, और आज तक लोग कह रहे हैं, तो कहते रहे, लोगों को कहने से तो कुछ नहीं होता। मैं तो इस पर कहा करता हूँ कि वो तो अजीम लोग थे, वो डर गए, इत्तकिल्लाह
अल्लाह से डरो, जब हुजूर फरमाते थे अल्लाह से डरो, वो डर गए। ये कैसे ढीठ हैं जो न कुरान को पढ़ कर डरते हैं, न हदीस को पढ़ कर डरते हैं। हुजूर मुआविया को कह रहे हैं कि अल्लाहुम्मा जल मुआविया ता हादिया व महदिया, और भी बहुत सारी हदीसें, जब रसूलुल्लाहुल क़यामा जब रसूलुल्लाहुल मुआविया ता यौमुल क़यामा हो रिदाउ मिनल ईमान, क़यामत के दिन मुआविया यूं उठेंगे ईमान की चादर उसके ऊपर तनी होगी। तो ये सारा कुछ पढ़ के वो नहीं डरे, उनको ना को कब्र का खौफ है, ना उनको आखिरत का जहन्नम का वो खौफ है, ना अल्लाह की नाराजगी का, ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराजगी का। कैसे वो सामने खड़े होंगे? मुआविया ने तो नबी को अपनी बहन दे दी, उसके बाप ने अपनी बेटी दे दी उम्मे हबीबा रमला रजी अल्लाह ताला अन्हा, वो तो रिश्तेदार है आपस में। मुआविया के माँ ने इस्लाम कबूल किया, पूरी पूरा वो मुकालमा है सैयदा हिंद का। कहने लगी कि या रसूलल्लाह, जब हम आपके खिलाफ लड़ते थे ना, आपने हमारे गबरू जवान आपके साथियों ने मारे, हमारे बड़े कड़ियल जवान थे, हमारी हमारे खानदान और कबीले की आबरू और उसका मान और फख्र थे, उनकी कड़कती जवानियाँ हमने देखी। तो जब वो आपसे लड़े तो आपके साथियों ने उनको कत्ल किया, और ये भी कहा उनके अंदर ना दो नंबर ही नहीं थी। अल्लाह ताला ने उस कौम को ऐसे मुंतखब नहीं किया हुजूर की सोहबत के लिए, एक नंबर थे, काफिर और मुशरिक थे तो एक नंबर, मोमिन बने तो एक नंबर। कहने लगे या रसूलल्लाह, जब आपने हमारे आपकी फौजों ने हमारे नौजवानों को मारा, हमारे कबीले कत्ल हुए, तो मेरे दिल से ना बद्दुआएं निकलती थी अस्तगफिरुल्लाह के आपको दुनिया की हर तकलीफ पहुंचे, लेकिन आज मैं आपके हुस्न सुलूक को देखती हूं, आपकी मोहब्बत को देखती हूं, आपके अखलाक को देखती हूं, आपकी सीरत और किरदार को देखती हूं। अल्लाहु अकबर। अर्ज किया कि जी चाहता है कि दुनिया की सारी खुशियां और सारी राहतें आपको मिल जाए, आपको कुछ भी ना हो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुमने भी तो हमारे जवान मारे थे, मेरे चचा को सैयदुल शुहदा हमजा को कत्ल किया, तुमने भी तो मारे, ओहद में हमारे कितने मारे तुमने, बदर में कितने मारे तुमने, तो मेरे दिल में भी बड़ा दुख था, लेकिन आज तुम मेरे लिए जिस खुशी का इजहार कर रही हो, मैं भी तुम्हें दुआ देता हूँ अल्लाह तुम्हें क़यामत तक खुशी और मसरतें दे। वो तो इस्लाम भी कबूल किया, नबी से दुआ भी लेके उठी मुआविया की माँ। तारीख कहती है गड़बड़। मैं कल सुन रहा था एक ने हज़रत मुआविया की अहलिया सैयदा मासूम, उसके बारे में इतनी बड़ी दाढ़ी है उसकी, और वो सोशल मीडिया पे रोज़ बैठ के, सैयद बादशाह भी हैं वो, अल्लाह उनको हिदायत दे, कह रहे थे कि वो बड़ी बदकिरदार खातून थी जो हज़रत मुआविया के निकाह में आई, मासूम बिन्त बहदल। मैं वो बता नहीं सकता जो अल्फाज उसने कहे, पता नहीं किस दिल गुर्दे से उसने कहे। आज तुम और मैं गए गुजरे मुसलमान हैं, हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारी बीवी के बारे में कोई ये कहे कि उसका किरदार अच्छा नहीं। बस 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 पढ़ रही है यार, हमने क्या बना, ओ बस भाई बस भाई बस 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 करो, पढ़ रही है, हमें डालने की जरूरत ही नहीं है। वो हमने क्या भेजनी है, वो अल्लाह की तरफ से आएगी। वो भी हदीस सुना देता हूं, फरमाया मन सब असहाबी फअलैहि लअनतुल्लाहि वल मलाइकति वन्नासि अजमईन। आप अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं जिसने सहाबी को गाली दी, उसको बुरा कहा, उस पर अल्लाह की लानत, उसके फरिश्तों की लानत, तमाम लोगों की लानत। वो हमें कहने की जरूरत ही नहीं,
नबी अलैहिस्सलाम का हर फरमान सच्चा है। अच्छा जी, अब आ जाएं, मैं समेटता हूँ बात को, बहुत दूर चली गई। अब करबला है, तफसीलात आप सुन चुके हैं। आप तकरीब आज 50वीं यहाँ मजलिस है, लेकिन ये इसके कुछ साल पहले भी शुमार करें तो ये 60-65 बरस हो गए इस काम को। इस खित्ते के अंदर, बरसगीर पाक और हिंद के अंदर, वो एक ही शख्सियत है जो सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का जानशीन सैयद अबू मुआविया अबू ज़र बुखारी है रहमतुल्लाह अलैह, जिसने सैयदना मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सीरत और सवाने और शख्सियत और कारनामों को बयान करने के लिए सबसे पहले यौम मुआविया मनाया। ओ भाई, ये क्या है यार ये, और इस जुर्म पर वो गिरफ्तार हुए। मैं नाम नहीं लेना चाहता, बहुत सारे अहले हक थे, वादा करके उसमें नहीं आए, भाग गए। अब वो अल्लाह के पास चले गए, अल्लाह उनकी मफ़रत फरमाए। मुसलमान थे वह, ठीक है, कमज़ोर थे, कमज़ोर तबीयत थी, लेकिन बड़े आदमी थे, बड़े लोग थे। अबू ज़र बुखारी अकेला ही था जो खड़ा था, और उसको हथकड़ियाँ लगा के थाना पुरानी कोतवाली से पैदल चलाया, दोनों हाथों को हथकड़ियाँ लगा के। ये है सहाबा का गुलाम, जंजीरों में बंधा हुआ, हथकड़ियों में जकड़ा हुआ, वहाँ से पैदल चल के यहाँ कचहरी में आके उसने पेशी भुगती। फिर वो जेल गए और जेल में उन्होंने कसीदा लिखा, कहते मुझे ज्यारत हुई हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला ने, तो 65 शेरों पर कसीदा लिखा। लिखा भी ऐसे कि कलम नहीं था, तो एक कोयला मिल गया दीवार पर, कहते शेर आमद हो रही थी, उतर रहे थे मुझ पर। जैसे इकबाल ने कहा ना कि लोगों को वही समझ में नहीं आती, मुझ पर पूरी की पूरी गजल बिल्कुल मुरस्सा मीटर के अंदर मुझ पर नाजिल हो जाती है, मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ता, लोगों को वही समझ में नहीं आती। तब उधर बुखारी पर शेर यूं नाजिल हो रहे थे, तो वो कोयले से लिखते रहे दीवार पर, कोयला खत्म हो गया, तो आखिरी शेर जो थे, कहते मैंने कहा अब क्या करूं, तो वो मैंने अपनी उंगली को काटा, उसमें से खून निकाला, और उस खून से मैंने दीवार पर वो शेर लिखे। और फिर सुबह मैंने सुपरिटेंडेंट जेल से कहा कि मुझे कोई कागज़ कलम दे दो, मैंने कुछ लिखना है, तो मैंने दीवार से फिर उनको कागज़ पर मुंतकिल किया। फिर वो शेर आए बाहर और छप गए, आदमी छपा हुआ है वो कसीदा। तो ये शर्फ हासिल है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी सैयद अबू ज़र बुखारी ने रहमतुल्लाह अलैह ने मुल्तान के अंदर सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शख्सियत पर 10वीं मुहर्रम को 9 घंटे की तकरीर की है। अव्वल वक्त इशा पढ़ के शुरू हुए और फजर हो गई। कहाँ की, यह आपके कचहरी रोड पर भोटा मार्केट से आगे सुनारों वाली मस्जिद आती है, बाहर दफा 144 लग गई, इस मस्जिद का ताला तोड़ा और उसके अंदर दाखिल हुए और कुर्सी एक रखी, तकरीर शुरू कर दी। घंटा घर से लेकर और वो आपके ये थाना चहली तक, हाँ उससे पहले बाबर शर्मा भी आता है, लोगों को मस्जिद का बताया ना, उनको रास्ता समझ में नहीं आता, उतर मस्जिद है कोई ना, कड़ी मस्जिद है, उन्होंने कहा बाबर शर्मा, जय जय जय, बिल्कुल वो मेरे सामने जड़ी मस्जिद है। यहाँ तक लोग थे, और वापसी पर ताजिया रखकर लोग बैठ गए, उन्होंने हुसैन की सीरत सुनी। उसमें मुल्तान के एक बहुत जगीर आलिम थे, मैं नाम नहीं लूंगा, लोग नाराज हो जाते हैं, हमारे अहले सुन्नत बरेलवी मसलक के बहुत बड़े आलिम थे, उन्होंने बाहर दुकान के फट्टे पर बैठकर अबू ज़र बुखारी की 9 घंटे की तकरीर सुनी। तो शिया भी कहते थे कि हुसैन की सीरत सुनते तो आए हैं सारी जिंदगी, लेकिन जो आज सुनी है कभी नहीं सुनी। तो खून भी तो हुसैनी था ना, हुसैनी खून था, हुसैन ने और हसन दोनों ने हजरत मुआविया की बैत कर ली।
तो अगर अबू ज़र बुखारी जो हसनी भी हैं हुसैनी भी है उन्होंने मुआविया की तारीफ कर दी तो कौन सा जुर्म हो गया? देखो ना भाई, हसन और हुसैन दोनों ने बैत की, खिलाफत तस्लीम कर ली, हुकूमत तस्लीम कर ली, आमुल जमा करार पा गया, अमन हो गया, उम्मत मुत्तहिद हो गई। कातली ने उस्मान, हजरत मुआविया ने एक एक को पकड़ पकड़ के उसको कत्ल किया। सराकी जाते हैं टिब्बियां दे विच तुम क्यों उन्हें मारिया जिथे जो हाथ लगे जड़ा तुम दिता जिथे जड़ा है। तो उन्होंने तो बैत की। अब मैं बताता हूं, हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में जो राय और जो फैसला और जो एहतराम हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा उनके दिल में था और जो उनकी राय थी पूरी उम्मत की वही राय है आज तक, मुझ तक आप तक वही राय है। हम हसन और हुसैन की राय और फैसले को हम तस्लीम करते हैं, उनसे अच्छा फैसला किसी का नहीं हो सकता। अगली बात, करबला में सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो राय अपने मद्दे मुकाबिल जो हुक्मरान था उसके बारे में थी हम उसको सही समझते हैं। वो वहां भी सही थे यहां भी सही है। हजरत मुआविया के वहां दारुल हुकूमत में ईवान हुकूमत में दरबार सरबार कोई नहीं था, यह तारीख की बकवास है, कोई दरबार नहीं था, मस्जिद थी, जामा मस्जिद बनी उमैया दिमिश्क, आज भी मस्जिद मौजूद है, उसी के अंदर वो मेहराब बना हुआ था जिसमें बैठते थे, दोनों मेहराब आज मौजूद है, कोई दरबार नहीं था, यह तारीख की बकवास है। दरबार लगा हुआ था समझते किसी मुगल बादशाह का दरबार था, जैसे अभी वो अजीजी सबीर हसन ने बताया कि मेमून का दरबार था और उसने इमामा में नंबर को कोड़े लगवा दिए, कोई दरबार नहीं था, मस्जिद थी भाई। तो जो फैसला सैयदना हसन हुसैन के हजरत मुआविया के बारे में था वही हमारा अकीदा और मसलक, और जो फैसला सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला और आपके रफ़क़ाए करबला जो शहीद हुए जो आपके साथ आए जो उनका फैसला था वही हमारा। ख़त्म बात। मामला शुरू होता है हज़रत उस्मान की शहादत से। यह साजिश हुई कि उम्मत के अंदर इंतशार पैदा किया जाए, यहूदियों की साजिश थी, मुनाफिक थे, अब्दुल्ला बिन सबाज के पीछे था यहूदी नसल, यमन का क्लाथ मर्चेंट कपड़े बेचता था वहाँ, ये सारी उसकी साजिश थी कि किसी तरीके से। देखे ना, हजरत उस्मान का कत्ल भी तो खानदान रसूल का कत्ल है, नहीं है दामाद, दोहरे दामाद हैं, दो हिजरतें की हैं, नबी ने दो बेटियां जिसको दे दी, ये अहले बैत में से नहीं है, खानदान रसूल नहीं है, उनको कत्ल किया, 40 दिन खाना पीना बंद रखा, जो लेके आता था उसको भी मारते थे, रास्ते में उस पर तशद्दुद करते थे, घर बैठे हुए बगैर किसी जुर्म के मजलूमियत की हालत में उन्हें कत्ल किया गया। बीवी आगे आई तो उसकी उंगलियां काट दी सैयदा नाइला की, वो गिर गई, सर में सरिया मारा, यहां खंजर मारे, पूरा जिस्म जो है वो जख्मी जख्मी कर दिया। उस्मान ने कहा कि मेरा खून तो मदीने में बहता है, बह जाए, मैं किसी मुसलमान का खून नहीं बहने दूंगा, मदीना तो रसूल की हुर्मत को पामाल नहीं करूंगा। पता था सैयदना उस्मान को, हुजूर ने फरमाया था ना जब खड़े थे उहद पे, कहते तुझ पर क्यों हिलता है, एक नबी है, एक सिद्दीक है, दो शहीद है, उमर और उस्मान भी साथ थे, क्यों हिलता है? उस्मान को पता था मैंने शहीद होना है अल्लाह के रास्ते में, मुझे बहुत अजीम शान मिलनी है। हजरत उमर की शहादत, ये भी वही यहूदी साजिश है, और इसके अंदर यहूद और मजूस दोनों इकट्ठे हुए हैं, इस्लाम के सारे दुश्मन हैं, अल कुफ्र मिल्लतुम वाहिदा, ईरान का मजूसी अबू लोलो फिरोज जिसको बाबा शुजा के नाम पे हमने उसको वलीउल्लाह बना के उसका उर्स मनाते हैं,
وہی الحاد اور زندقہ قاتل ہے حضرت عمر کا. کہنے لگا حضور, حضرت عمر نے فرمایا سنا تو چکی بناتا ہے. کہا بناتا ہوں, ایسی بناؤں گا دنیا یاد کرے گی. جب وہ گیا تو عمر اللہ اکبر کہنے لگے تمہیں پتا ہے یہ کیا کیا گیا ہے, یہ مجھے قتل کی دھمکی دے گیا. یہ فراست تھی ان کی, وہ چاہتے تھے اس کو گرفتار کر کے اس کو سزا دیتے, کیا بکواس کی ہے تو نے, لیکن نہیں, عمر عادل تھا کہ جرم ہوا نہیں. اور یہ پہلا خودکش حملہ تھا جو حضرت عمر پر کیا گیا, پہلا خودکش حملہ. نہ حالت نماز میں اس نے حملہ کیا, وہ گرے, عبدالرحمن بن عوف آگے بڑھے, انہوں نے نماز مکمل کرائی, اور اس کے بعد جب اس کو پکڑنے کی کوشش کی, اس نے چلتے چلتے 12-13 آدمی اور تھے ان کو بھی اس نے زخمی کیا, اور لوگ بھی شہید ہوئے. اور جب وہ قابو آیا تو اس نے وہی خنجر اپنے آپ کو مار لیا, زہر آلود خنجر تھا, خود بھی مر گیا کہ ثبوت ہی باقی نہ رہے. یہی کچھ حضرت عثمان کے ساتھ ہوا, قاتلوں نے پناہ کہیں اور لے لی پناہ, لیکن بچے نہیں ہیں. معاویہ وارث تھے, اس نے قصاص لے کے چھوڑا. آپ کو بتاؤں سازش کیا ہوئی, سازش یہ ہوئی کہ اسی عبداللہ بن سبا یہودی النسل نے ایک میٹنگ کروائی, غالباً یہ بصرہ میں اکٹھے ہوئے, عراق میں 3 آدمی تھے. انہوں نے کہا کہ ایک ہی دن ایک ہی وقت میں 3 آدمیوں کو قتل کرنا ہے, ایک ہی دن ایک ہی وقت میں, اور قسم کھا کر عہد لے کر اٹھے کہ ہم اس کو پورا کریں گے. اسی تاریخ میں ہے جس کو آنکھ بند کر کے ہمارے محققین پڑھتے ہیں, اسی میں لکھا ہوا ہے. چونکہ وہ پچھلا صفحہ پڑھتے ہیں اگلا نہیں پڑھتے, ہاتھ رکھ دیتے ہیں جیسے یہودی احبار اور رہبان ہاتھ رکھ دیتے تھے. اب 3 کون ہیں؟ شام میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, کوفہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ, مصر میں عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ, کہ فجر کی نماز تاریخ طے کر کے اٹھے کہ فلاں تاریخ کو یہاں سے نکلے, ہمیں اتنا وقت نکلے گا 3 ملکوں میں پہنچتے ہوئے, بس فلاں تاریخ کو فجر کی نماز کے بعد یہ 3 آدمی جو ہے نا قتل کرو. اب بتاؤ, جو علی کو بھی مارنا چاہتا ہے, معاویہ کو بھی مارنا چاہتا ہے, عمر بن عاص کو بھی مارنا چاہتا ہے, یہ کون ہے؟ یہ تو نہ علی کا دوست ہے نہ معاویہ کا دوست ہے, یہ تو وہی خارجی ہیں, وہی خارجی ہیں جن کو حضرت علی نے خارج کیا اپنی جماعت سے, وہی ہیں. حضرت علی کوفہ میں فجر کے بعد حملہ ہوا اور اسی زخم سے آپ کی شہادت ہوئی. حضرت معاویہ پر شام میں حملہ ہوا, وہ زخمی ہوئے لیکن بچ گئے. مصر میں عمر بن عاص اس دن فجر کی نماز پڑھانے نہیں آئے, ہاں تب گورنر اور عامل جو ہوتے تھے وہ نماز بھی خود پڑھاتے تھے, آج کل تو کوئی اور بہت ساری مصروفیات ہیں, ایکٹیویٹیز ہیں, ملکی اور قومی مسائل ہیں, بین الاقوامی ایجنڈا ہے, نماز تو ٹائم ویسٹ کرنے والی بات ہے. تو وہ صحابی رسول ہے, وہ آئے نہیں. ان کی جگہ حارثہ بن حذیفہ, انہوں نے نماز پڑھائی اور وہ حملے کی زد میں آ گئے اور شہید ہو گئے. آج کہا جاتا ہے جو حضرت معاویہ کا نام لے کہتے ہیں جی خارجی ہے, خارجی قرار دے دیتے ہیں, وہ بھی خارجی تو نہ علی کو مانتا ہے نہ معاویہ کو مانتا ہے, دونوں کا دشمن ہے, دونوں کا دشمن ہے. تو ہم تو دونوں سے محبت کرنے والے ہیں, اہل سنت کا عقیدہ یہی ہے کہ ہم ان سے محبت کرتے ہیں, تمام صحابہ سے, ان کو برا بھلا نہیں کہتے. یہ اجماعی عقیدہ ہے اہل سنت کا اور ہم سب اس پر یہ چلا رہے ہیں.
तो ये इंतकाम आगे बढ़ा। हज़रत मुआविया के साथ हज़रत हसन ने सुलह की अपने बाप के सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की नसीहत की वजह से। ला तकरहू इमरत मुआविया, मेरे बेटे मुआविया की अमारत और खिलाफत को नापसंद न करना, अगर तुमने उसका इनकार किया नापसंद किया तो बहुत खून रेजी होगी, इंसानी सर तन से यूं कट कट कर गिरेंगे जैसे हंजल तुम्मा, इसका फल जो है वो टूट कर गिरता है ज़मीन पर तो ढेर लग जाते हैं, क्यों उसका तना कमज़ोर होता है तो फल का वज़न कुछ ज़्यादा होता है तो ढेर लग जाएगी इंसानी खोपड़ियों। तो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके सामने अपने वालिद सैयदना अली की नसीहत थी, तब लोग अपने वालिदैन की नसीहतों पर अमल किया करते थे, आज नहीं करते, नुकसान उठा रहे हैं। दो बातें थी, एक तो ये और दूसरी बात ये थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये रिवायत भी हज़रत हसन बिन अली से है रज़ी अल्लाह अन्हु से, खुद फरमाते हैं मैंने नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया ला तज़हबुल अय्यामु वल लयाली हत्ता यमलिकु मुआविया, दिन और रात की गर्दिश खत्म नहीं होगी, ये दुनिया कायम होगी यहां तक कि मुआविया की अमारत और उसकी हुकूमत कायम हो जाएगी। और यहां यमलिकु मुआविया है मलिक, मलूकियत मिल्कियत यमलिक, अरे इस्लाम में मलूकियत को रिवाज दे दिया, ये मलूकियत तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने दी और अंबिया को भी बादशाह बनाया, अल्लाह खुद बादशाह है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तो मुआविया को अगर बादशाहत मिल गई है तो कौन सा यह कुफर हो गया है, तारीख बकवास कर रही है, तारीख को अकीदा और ईमान करार देने वाला जो भी मुल्हिद और जिंदीक है वो ये कहेगा कि जनाब इस्लाम को मुलुकियत में बदल दिया, खुलफाए राशिदीन के तर्ज को बदल दिया, बात बादशाहत खिलाफत या अमारत यही तरीके हैं इस्लाम की हुकूमत के, या जो भी आपको सिस्टम मिल जाए, बात तो यह है कि आप नाफिस क्या करते हैं, आपको इख्तदार मिला है नाफिस क्या करते हैं। तो अबू बकर उमर और उस्मान रजी अल्लाह अन्हु तीनों का मुख्तलिफ है तरीका। हजरत मुआविया अगर बन गए बादशाह तो हुजूर की हदीस है, हसन रिवायत कर रहे हैं, उन्होंने नाना जान की पेश गोई को भी पूरा किया और अब्बा जान की नसीहत पर भी अमल किया कि ये तो होनी ही होनी है, ये नहीं टलती, ये हुकूमत इसकी बननी है। और फिर चलते चलते सुना दें, दोस्त पूछते हैं कि आप सुर कमीज क्यों पहनते हैं, क्यों पहनते हैं, अच्छा सवाल करने का हक है, जाहिर बात है एक चीज़ ज़रा मुख्तलिफ आदमी को देखता है तो सवाल कर लेता है, तो हमें इस पर गुस्सा नहीं आता। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं, ये मौलाना मोहम्मद नाफे रहमतुल्लाह अलैह उनकी किताब है सीरत हसनैन करीम है, उन्होंने ये हदीस नकल की है जो मिश्कात शरीफ के अंदर है, मौजूद है ये हदीस। वाम बुरैदा तक़ाल कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम يخطبنا إذا جاء الحسن والحسين عليهما قميصان أحمران يمشيان ويعثران فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنبر فحملهما ووضعهما بين يديه ثم قال صدق الله إنما أموالكم وأولادكم فتنة نظرت إلى هذين صبيين يمشيان ويعثران فلم أصبر حتى قطعت حديثي ورفعتهما رواه الترمذي ابو داود النسائي اور مشکات شریف میں یہ موجود ہے۔ کیا ہے کہ ایام طفولیت کا ایک واقعہ ہے، حضرت بریدہ
بن الحصیب الاسلمی ذکر کرتے ہیں کہ ایک بار جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں مسجد میں خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، اس دوران حضرات حسن اور حسین دونوں سرخ قمیص پہنے ہوئے لڑکھڑاتے ہوئے تشریف لائے، تو چھوٹے چھوٹے تھے تو پیچھے سے آ رہے تھے آگے، تو ظاہر بات ہے مجمع میں وہ کسی کا بازو ٹکراتا، کسی کا ہاتھ ٹکراتا، کسی کا سر ٹکراتا، تو وہ گرتے پڑتے نا لڑکھڑاتے ہوئے آگے آ رہے تھے ممبر کی طرف، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم از راہ شفقت و مہربانی ممبر سے نیچے تشریف لے آئے اور ان دونوں کو اٹھا کر اپنے سامنے بٹھا دیا، حضور نے ہاتھ پکڑ لیا، آ جاؤ میرے بچوں، میرے پھولوں، میرے سامنے بیٹھ جاؤ۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا انما اموالکم اولادکم فتنہ، یعنی تمہارے اموال اور تمہاری اولاد جو ہے یہ آزمائش کا باعث ہے۔ فرمایا جب میں نے ان دونوں بچوں کو دیکھا کہ لڑکھڑا کر چلتے ہوئے آ رہے ہیں تو میں ترحم یعنی رحم کی بنا پر، محبت کی بنا پر صبر نہیں کر سکا، حتیٰ کہ میں نے اپنی کلام کو منقطع کر کے ان کو اٹھا لیا، میں نے گفتگو ختم کر دی، یہ محبت تھی، محبت تھی، تو قمیصیں سرخ پہنی ہوئی تھی۔ اگلی بات یہ ہے کہ یہ ہماری جماعت کی وردی ہے، یہ عزم قربانی، یہ اس کا اظہار ہے کہ ہمیں اپنا خون بھی اس دین کے لیے قربان کرنا پڑے تو ہم اسے دریغ نہیں کریں گے، اللہ ہمیں توفیق دے گا حضور کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور حضور کے صحابہ کی عزت و ناموس کے لیے، امہات المومنین خصوصاً سیدہ عائشہ، ام حبیبہ رملہ، سیدہ حفصہ، جن پر تاریخ گندے چھیٹے پھینکتی ہے، ہم ان کی عزت و ناموس اور حرمت کے تحفظ کے لیے جان بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا، اس قمیص کو امیر شریعت سیدہ عائشہ بخاری نے بھی پہنا، وہ میرے پاس پڑی ہوئی ہے، جو آخری تقریر کی انہوں نے وہ یہاں چوک گھنٹہ گھر میں 1958 میں، 5 ستمبر 1958 میں مجلس احرار خلاف قانون تھی، پابندی اٹھی تو انہوں نے تقریر کی، تو وہ قمیص پہن کر، ان کے سامنے نہیں تھا سرخ رنگ منع ہے، پتہ تھا انہوں وہ رنگ کون سا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، اس کے اندر شوخی ہے، زردی ہے، اور پھر پورا لباس بنا ہے سرخ، یہ وردی ہے، ایک قمیص ہے، دو رنگ مل جائے، قمیص سرخ ہے، شلوار سفید ہے، یا اس میں دھاریاں بھی ہوں، ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ سرخ چادر اس میں دھاریاں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس رات کو باہر نکلے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اتنے خوبصورت تھے کہ میں ایک نظر چاند پر ڈالتا تھا، دوسری حضور کے چہرے پر، تو خدا کی قسم حضور کا چہرہ چاند سے زیادہ روشن تھا۔ اور یہ ایسے نہیں کہہ دیا انہوں نے، لفاظی نہیں کی، یہ کیفیت ہے جو دیکھی اور محسوس کی اور اس کے ایمان نے کہا اس کو ظاہر کر دے۔ اور پھر یہ بھی فرمایا کہ حضور نے سرخ حلہ پہنا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اس قمیص کو امام اہل سنت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی پہنا، کلہاڑی بھی ہاتھ میں لی، جو ہمارے علماء دیوبند اہل سنت جو ہے ان سب کے امام ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں، اور وہ قمیص ان کے جانشین مولانا زاہد الراشدی نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہے۔ مجھے کہتے ہیں کسی دن جی چاہتا ہے میں پہن کے آ جاؤں، میں نے کہا آ جاؤ، ہاں ابے کی قمیص پہن کے آ جاؤ۔ اس قمیص کو 10,000 بندوں نے پہنا تو احمد علی لاہوری شیخ التفسیر نے ان سے سلامی دی، ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوئی۔ اس قمیص کو 1.5 لاکھ احرار رضاکاروں نے پہن کر قادیان کے اندر ختم نبوت کانفرنس کی 1934 میں، تو شیخ الاسلام مولانا سید حسین احمد مدنی نے ان سے سلامی بھی لی، کانفرنس کی صدارت بھی کی، تقریر بھی فرمائی۔ اچھا، یہ علماء کو کچھ پتہ نہیں تھا، یہ آج ہمارے دوست پریشان ہو جاتے ہیں، بھائی کچھ پڑھ لیں دیکھ لیں، کوئی حق ہے ہر آدمی کو، بھائی دوستوں کو گالیاں دینے کا بھی حق ہے۔ اب مجھے
अपना अमीर शरीयत को जितनी गालियाँ दे सकते हैं दे लें, जुर्म यही है कि वो हज़रत मुआविया की तारीफ करते हुए इस दुनिया से गए हैं, तमाम सहाबा के मकाम व मरतबा का दिफा करते हुए इस दुनिया से गए, यही जुर्म है उनका। जब कोई नाम नहीं लेता था तो उसने लिया। इसी जगह पर 3 दफ़ा हमले हुए हैं, यहाँ आग लगी है, यहाँ फायरिंग हुई है, चोरियाँ हुई हैं, ठीक है, सहाबा की मोहब्बत में ये मनाज़िल आई तो वो गुजर गए, पता नहीं मैं होता मैं ना गुजर सकता। हाँ हाँ, हम बहादुर लोग थे, खड़े हो गए, जुर्म यही है उनका। तो गालियाँ दे लो भाई, कोई बात नहीं, आप जितनी गालियाँ देंगे उनके दर्जात उतने बुलंद होंगे, मुझे जितनी गालियाँ देंगे मेरी मगफिरत का समा करेंगे, मैं तो शुक्र गुजार हूँ। जो दोस्त मुझे किसी ने पूछा ये चंद रोज पहले सेहत कैसी है, मैंने कहा बहुत अच्छी है आजकल। मैंने कहा कैसे, मैंने कहा लोग तो हलवे खा के सेहत बनाते हैं। हाफिज मतलब वो मौलाना अब्दुल वदूद का ज़ाफ़रानी सोन हलवा खा के सेहत बनाते हैं, बड़ा टाने का ये बड़े काम करता है, ये डब्बा कहीं चला जाए ना अच्छे भले काम निकल जाते हैं, बड़ा मुरगन है ये। मैंने कहा मैं सहाबा के नाम पे गालियां खा के इतना सेहतमंद हो गया हूँ मैं आपको बता नहीं सकता। मेरी शुगर 300 में पहुँची हुई थी, वो 150 पे आ गई, ठीक हो गई, तो सेहत बेहतरीन है। जितनी गालियां मुझे दे सकते हैं मेरे नाना को, है जी मेरे नाना के बेटों को, मेरी पूरी जमात को, मुझे जो दोस्त गालियाँ देना चाहते हैं भाई मैं उनका शुक्र गुजार हूँ, एहसान है उनका और उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह उनको या तो हिदायत दे दे या इसी काम पर ही लगाए रखे। चलो मेरा तो हमारा तो मामला सीधा हो जाए ना, अल्लाह उनको इसी काम पर लगाए रखे, वो ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ का काम न कर सके, वो हज़रत मुआविया का दिफा न कर सके, वो मुग़ीरा बिन शोबा का दिफा करने की तौफीक उनको ना हो, मरवान बिन हकम रज़ी अल्लाह का दिफा करने की तौफीक उनको अल्लाह ना दे, ठीक है ना, वलीद बिन उकबा का दिफा करने की और उसकी अजमत को बयान करने की उनको अल्लाह तौफीक ना दे, इसी काम पे लगाए रखे। भाई हमें गालियां पड़ती हैं हज़रत मुआविया का दिफा हो जाता है इससे बड़ी, अच्छा जितनी देर हमें गालियां देंगे उतनी देर हज़रत मुआविया को तो बकवास करने से रुके रहेंगे। ये सभ्य सहाबा का दरवाज़ा है भाई, इसी पे रोक लो, जितनी गालियां खा सकते हो खा लो। 10,000 बच्चों का नाम मोहम्मद मुआविया रखा है सैयद अबू ज़र बुखारी ने, ये वो खामोश मेहनत है, ये है इंकलाब। मोहम्मद मुआविया और मोहम्मद मुग़ीरा यहाँ भी कितने बैठे हैं इस वक्त, उनके रखे हुए नाम बैठे हैं यहाँ। हमारे उस्मानाबाद में पूरी क्रिकेट की टीम है, इतने मुआविया हैं, इतने मुग़ीरा हैं, इतने सुफियान हैं, अली है, उमर है, अबू बकर है, मरवान है, वहाँ से ना कोई दुश्मन उस गली से नहीं गुजरता, हर तरफ से आवाज़ें पड़ती, ओ मुआविया गल सुनी, ओ मुग़ीरा इधर आई हो, ओ मरवान कितने चले आए, और सुफियान मेरी गल सुन, कहता हूँ जाए लेला जब लाही में कहाँ आ गया हूँ। 10,000 बंदों के नाम तजदीद असमाए सहाबा, आज आपकी सहाबा के दिफा की जितनी भी तंजीमें और तहरीकें हैं उनके अंदर जितने भी मुआविया नाम के लोग हैं उनके वालदैन ने अबू ज़र बुखारी की तकरीरें सुनकर अपने बच्चों के नाम रखे हुए हैं, मैं जानता हूँ। तो ये एक मेहनत है, हमने लड़ाई नहीं की, हम तो अमन पसंद लोग हैं भाई, हम अदम तशद्दुद के कायल हैं, हम तो दुआएं करने वाले लोग हैं। तो जितनी गालियां दे सकते हैं दे दें, हम सहाबा का दिफा करेंगे, अल्लाह हमारी मगफिरत फरमा दें। तो सैयदना हुसैन की मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। लोग कहते हैं जी अपना मसलक बयान नहीं करते, मैंने कहा 60 बरसों से हमारे बुज़ुर्ग मसलक बयान करते आए और वो विरासत में हमें मुंतकिल हुआ, हम बयान कर रहे हैं। अच्छा अगली बात सुनो, जो मसलक हम रखते हैं ये हमारा ज़ाती मसलक नहीं है कि हमने अपनी कोई राय कायम करके वो मसलक बनाया है, हमारी ज़ाती राय नहीं है, उम्मत का जुम्हूर उम्मत का जो मसलक है वही हमारा है। सैयदना हुसैन से, सैयदना हसन से, अहले बैत से, हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर से, वो सारे बताते हैं कि हुजूर हमसे मोहब्बत करते थे, हुजूर हमसे खेलते थे, हुजूर हमें प्यार
सवार करते थे, हुजूर सवारी बन जाते थे, हम हुजूर के ऊपर बैठ जाते थे, नमाज पढ़ते हुए हम ऊपर चढ़ जाते थे। ये सारी मोहब्बत हुजूर ने इन सारों को इकट्ठा किया, बच्चों को इनको कलमा भी पढ़ाया, खुद पढ़ाया, ताकि कल को वो ये ना कह दे कि हसन और हुसैन तो छोटे थे, अब्दुल्ला बिन जाफर छोटे थे, अब्दुल्ला बिन अब्बास छोटे थे, वो ये कह दे तो वही छोटा जो होता है वो सहाबी नहीं होता। तो इन्होंने ही बताया कि हुजूर ने हमें कलमा पढ़ाया, आ गई ना हदीस, सुभान अल्लाह, हुजूर ऐसे थे, हुजूर ऐसे थे, हुजूर ये बात करते थे, हुजूर ऐसे नमाज पढ़ते थे, इन्होंने बताया हमें। तो वो शऊर की उम्र में थे, ऐसे भी बच्चे नहीं थे कि दूध पीते हों, हुजूर के साथ खेलते थे, तो हुजूर उनसे मोहब्बत करते थे। हुजूर ने फरमाया ये मेरे फूल हैं दुनिया के हसन हुसैन, हुजूर ने फरमाया अल्लाह ये मेरे बेटे हैं ये दोनों। भाई नवासों को पोतों को बेटा ही कहते हैं, दादा नाना और क्या कहेगा, या अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ तो भी इनसे मोहब्बत कर, और अल्लाह जो इनसे मोहब्बत करे तो उनसे मोहब्बत फरमा। कोई बदबخت होगा दुनिया के अंदर जो सैयदना हसन और हुसैन और अहले बैत से मोहब्बत न रखे, वो तो मुसलमान ही नहीं, मुसलमान ही नहीं है। यानी अल्लाह की मोहब्बत से महरूम हो जाएगा। मोहब्बत इलाही मशरूत है हसनैन करीमैन से मोहब्बत के साथ, सईदा फातिमा से मोहब्बत और एहतराम के साथ, सईदना अली से मोहब्बत और एहतराम के साथ, सईदना उस्मान से, उमर से, है? एक दामाद है, एक ससुर है, अबू बकर से ससुर है, इनसे मोहब्बत के साथ अल्लाह की मोहब्बत में शुरू। तो ये तो औलाद है ना, तो हम हसन हुसैन से मोहब्बत करते हैं। मसलक हमारा ये है कि हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के मुकाबले में तो उस वक्त का हुक्मरान फासिक है, और फासिक गुनाहगार ही है ना, इसका मतलब यही है तो गुनाहगार है। हजरत हुसैन के साथ उसका कोई तकाबुल ही नहीं है, कोई तकाबुल ही नहीं है। जो बहारें हसनैन करीमैन ने लूटी हैं वो कहाँ किसी को मुजस्सर आई हैं, जो मोहब्बतें उन्होंने समेटी हैं हसनैन करीमैन ने, हाँ सैयदा उमामा ने, वो भी नमासी थी, नाम नहीं लेता तू उनका, अबुल आसिम मिक्सर उनकी बेटी थी, और सैयदा ज़ैनब हुज़ूर की सबसे बड़ी जो साहबजादी हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, शहीदा ज़ख्म हिजरत उनके बदन से पैदा हुई, ज़्यादा उम्र नहीं हुई, फौत हो गई। इनसे मोहब्बत है हमें, ये मोहब्बत ईमान का हिस्सा है, जो इनसे मोहब्बत नहीं करता मुसलमान नहीं है। तो इनके मुकाबले में तो वो हुक्मरान फासिक थे, गुनाहगार थे, फासिक वाजिर थे, ठीक है। अब मेरे पास वक्त नहीं है, वक्त बहुत हो गया, मेरे पास पढ़नी है, तो मैं बताना ये चाहता हूँ, हजरत हुसैन को धोखा दे के मदीना से निकाला कि बड़ा भाई तो बच गया, हम चक्कर दे दिला के कोशिश की थी कि वो किसी चक्कर में आ जाएं, लेकिन उन्होंने फौज होने के बावजूद हजरत मुआविया की खुद भी बैत की, भाई से भी कहा बैत करो, हजरत हुसैन से भी कहा आप भी बैत करो भाई, चलो बड़े थे अमीरुल मोमिनीन थे हजरत हसन उस वक्त, हम तो उनको भी खलीफा राशिद कहते हैं, अगर उनमें रुश्द और हिदायत नहीं थी तो फिर हमारे हम मौलवियों के पास है रुश्द और हिदायत, अस्तग़फिरुल्लाह, हमसे बड़ा फुसाक व फुजार कोई नहीं है, ना हमारी निगाह महफूज, ना हमारा दिल महफूज, ना हमारे ख्यालात महफूज, अस्तग़फिरुल्लाह, कितने हम नेक हो बाहर निकलते हैं, कौन गारंटी दे सकता है कि मेरी निगाह पाक है। तो बड़े वैसे ऊँची बात है, बड़े दर्जे की, अताउल्लाह शाह बुखारी ने यह दावा किया, फरमाया मैं कसम खाता हूँ मेरी आँख कभी मैली नहीं हुई, मैंने बड़ी उम्र की औरतों को माँ की नज़र से देखा, और उससे छोटियों को बहनों की नज़र से देखा, उससे छोटियों को बेटियों की नज़र से देखा, मेरी आँख कभी मैली नहीं हुई, मेरा हाथ कभी भी किसी गैर महरम को नहीं लगा, मेरी ज़बान ने कभी झूठ नहीं बोला, मेरा जिस्म पाक है, मैंने अपने जिस्म से खयानत नहीं की। तो हसनी भी थे हुसैनी भी थे, ठीक है। जिस अताउल्लाह शाह बुखारी के बेटों को गालियां पड़ रही हैं आजकल, वो
सोशल मीडिया में काम तेज़ है कि बाप का अकीदा और था, बेटों का अकीदा कुछ और है। बेटे गुमराह हो गए थे, बाप हक पर था। अल्लाह तुम्हें जजाए खैर दे। वो दुआ कर सकते हैं, लगे रहो इसी काम में, शाबाश, इसी काम में लगे रहे। हमें गालियां जितनी दे सकते हैं। उनके जानशीन रोजाना 10 पारे उनकी मंजिल थी, जिंदगी का मामूल था। पुराना करीम हर नमाज की सुनन और नवाफिल के साथ वो 2 पारे मंजिल पढ़ते थे। हमारे लिए नमाज पढ़नी मुश्किल हो जाती थी कि कब मामू जी फारिग होंगे तो हम इनके साथ फर्ज नमाज पढ़ेंगे। और रमज़ान शरीफ में 10 पारे नमाजों के अलग थे और 15 पारे तरावी के अलग पढ़ते थे अकेले। और सुनो, वो रोजाना ये पढ़ा हुआ कुरान हुजूर की बारगाह में पेश करते थे। हमें तरीका उन्होंने ये समझाया जो मैंने शुरू में याद किया, दुआ की है कि सबसे पहले इसका हदिया जो है सवाब का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करें। उनके दरजात तो बुलंद है, हुजूर की रूह मुतवज्जे होगी और हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। फिर हुजूर की अजवाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन, फिर हुजूर की बनात, हुजूर के अबना, हुजूर के नवासे, हुजूर की नवासी, हुजूर के दामाद, हुजूर के ससुर, हुजूर का सारा खानदान, सारा खानदान हुजूर का, हुजूर के चचा सैयदुश्शुहदा हमजा, हजरत अब्बास, फिर खुलफाए राशिदीन अशरा मुबशरा, और फिर कुल सहाबा उनकी खिदमत में हदिया पेश करो। फिर कहते थे कि उनके तवस्सुल से मैं अपने वालदैन को, अपने मशाइख को, अपने उस्तादों को मैं रोज़ ये हदिया करता हूँ। ये फासिक व फाजिर को तो तौफीक नहीं हो सकती कि रोज़ 10 से पारे पड़े और रमज़ान में 25 पारे पड़े। अकेला आदमी कौन पीछे खड़ा हो, कौन सारी रात खड़े हैं, खड़े रोज़ का मामूल है, 15 पारे कौन सुनेगा। कभी मैंने कुरान खोल कर पढ़ते हुए नहीं देखा उनको, बस वो ज़बानी पढ़ते रहते, याद था उनको। आखिरी वक्त भी वो मंजिल पढ़ रहे थे, फालिज हो गया था। मैंने पूछा क्या पढ़ रहे हैं, बड़ा जोर लगा के उन्होंने लफ्ज़ आके मंजिल, उस वक्त भी कुरान उसकी ज़बान पर जारी था। और इस दुनिया से रुख्सत हुए तो मैं गवाह हूँ, हम 6 आदमी मौजूद थे, उनकी ज़बान पर अल्लाह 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 जारी था। और एक अजीब काम हुआ, अताउल मोमिन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, छोटे भाई थे उनके, उन्होंने ना कह दिया भाईजान कहो अल्लाह। नज़ा के आलम में मना करते हैं उलमा कि किस जब कोई उसकी रूह परवाज़ हो रही हो, नज़ा की हालत में किसी को ये नहीं कहना चाहिए पढ़ो, शैतान उस वक्त हमला करता है, वो इनकार कर दे तो काफिर हो जाएगा, इतनी तकलीफ में होता है। तो जब उन्होंने कहा ना कि भाईजान कहें अल्लाह, उन्होंने पूरा जोर लगा के कहा अल्लाह, ईमान पर खात्मा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अताउल मोहसिन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह पूरी लाइव कमेंट्री की, हम सामने देख रहे थे कि ये पाँव में रूह नहीं है, अब यहाँ तक नहीं है, अब यहाँ तक नहीं है। और आयत पढ़ी वजा सकरतुल मौत बिल हक, जी ये सहाबा से, नबी से, अहले बैत से मोहब्बत का ही फैज था कि कुरान की आयत भी पढ़ी, ये मौत की सकरात है और इस तकलीफ में उनको तकलीफ ही नहीं हो रही। नहीं, वो बता रहे हैं, कमेंट्री कर रहे हैं कि यहाँ तक फरमाया कि अब यहाँ तक रूह नहीं रही, नीचे है, उसके बाद खामोश हो गए और जिक्र जारी हो गया अल्लाह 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 अल्लाह। और जिक्र के दौरान ही उनकी रूह परवास कर गई, बस ऐसे ही है जैसे दिया बुझ गया, जमजम पीते रहे और अल्लाह का जिक्र करते रहे। और जब उनका सांस खत्म हुआ तो जबान तालू के साथ लगी थी, अब पूरा नहीं कह सके, बस रूह परवास कर गई। और वो आखिर वक्त तक जबान नीचे नहीं हुई, तालू के साथ ही लगी रही है। अताउल मोमिन शाह साहब अल्लाह अल्लाह करते हुए गए, अताउल मोहमिन शाह साहब अल्लाह अल्लाह करते हुए गए। हमारी माँ इस्तिग़फ़ार कलमा तैयबा का वर्द करते हुए इस दुनिया से गई, हमारी नानी अम्मा अल्लाह अल्लाह करती हुई गई, और आखिर वक्त में कहा अच्छा बच्चा छोड़ो, तुम भी अल्लाह के हवाले, मैं भी अल्लाह के हवाले। हर मुसलमान की ख्वाहिश है कि ईमान पर मौत मिले, मिल गई दे लो गाली, वो तो कामयाब हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो सैयदना हुसैन को उस नाकामी का बदला लेने के लिए जो कत्ले उस्मान की वजह से उनको नहीं वो कामयाबी हो सकी जो वो करना चाहते थे, कि हज़रत हसन ने,
हज़रत अली के बाद सुलह कर ली हज़रत मुआविया से, बैत कर ली, खिलाफत को तस्लीम कर लिया, हुकूमत मुस्तकम हो गई, फिर हज़रत हुसैन को उन्होंने निकाला, हज़रत हसन फौत हो गए। उस पर भी कहानी गढ़ी कि उनकी बीवी जो है वो ज़्यादा बिन से पता नहीं क्या उसने जहर दिया, यानी इमाम हसन को पर उन्होंने नाम नहीं लिया, इनको पता चल गया। इन शयातीन लयूकुन इला औलियाही, कुरान में है ना कि शैतान अपने दोस्तों को वही करता है, तो शैतान की वही वायरस है, वसवसा है, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास। यानी हज़रत हसन को पूछा गया कि क्या को जहर दिया, किसने दिया, कहा मुझे तो नहीं पता किसने दिया, कहते नहीं उसकी बीवी ने दिया, और ये अमीर मुआविया ने उसको इस काम पे लगाया था, यानी वो उधर से पैसे वैसे भेजते थे और अंदर से लाइन मिली हुई थी कि इसको मार दे। को खौफ खुदा, को खौफ खुदा करे, कातिब वही है। जिब्रील आए और अर्ज किया या रसूल अल्लाह मुआविया को सलाम कहें, अल्लाह ने सलाम भिजवाया, मैं सलाम कहता हूँ, और अल्लाह फरमाते हैं इसको वही लिखने पर मामूर कर दें, इन्नहु अमीनुन, ये अमीन है, खयानत नहीं करेगा। अच्छा वो उसकी बीवी उसको पता ही नहीं है, ना हसन को पता है ना मुआविया को पता है, तुम्हें पता चल गया आज, बड़ी ताकीक की है वो, तो ताकीक यही है, मैं लतीफ़ा सुनाया करता हूँ, अमीर शरीय सुनाया करते थे कि एक मौलवी साहब को ताकीक की आदत थी। एक होता है कि मतलब है कि तहकीक की किसी आदमी के अंदर कुछ सिफत पैदा हो जाए, है जी, सलाहियत पैदा हो जाए, एक होता है इल्लत पैदा हो जाना, आदत बन जाना, उसकी इल्लत थी। बाजार में जा रहा था तो जूते को कुछ लग गया, उसने ऐसे देखा, उसको समझ नहीं आया क्या है, तो पता नहीं क्या है, फिर उसने उसको उंगली लगाई, फिर उसको देखता रहा ये क्या है, तहकीक आगे बढ़ी, फिर उसको देखता रहा नहीं समझ आई, तहकीक नहीं हुई, फिर उसने ना सूंघने की कोशिश की, नाक के साथ लगा, ये तो गू है भाई, इस चोहद से कोई पूछे जूते को कस्तूरी लगेगी बाजार में जाते हुए, गंदगी और गलासत की नहीं, फोसी पाई होती किसी टट्टी पाई होती, इसमें तहकीक की क्या जरूरत है, सहाबा के मामला में तहकीक कर रहे हो तुम तो ये गलासत चाट रहे हो। तो सैयदना हुसैन को बरगला के धोखा दे के खतूत लिख के मदीने से उखाड़ा, मक्के पहुंचाया, वहाँ वफद आ गया, 60 कूफियों का और ख़त आ गए सैकड़ों की तादाद में, वहाँ से मना करने वाले भी थे, भाई भी थे, चचा भी थे, अजीज भी थे, भतीजे भी थे, अब्दुल्ला बिन उमर ने रोका, अब्बास अब्दुल्ला बिन अब्बास ने रोका कि ये गड़बड़ है मामला, लेकिन वो जो समझते थे अपने तौर पर ठीक समझते थे, उन्होंने सही इश्तिहाद किया कि मैं मौजूदा हुक्मरान से बेहतर हूं, और वो बेहतर थे, वो बेहतर थे, लेकिन जो जो आगे बढ़ते गए लड़ने के लिए तो गए नहीं, ऐलान भी नहीं किया उन्होंने, कहीं भी नहीं किया, कहीं भी ऐलान नहीं किया, हाकिम वक्त को चार्जशीट नहीं किया, नहीं है कहीं, रास्ते में उनके साथ जुल्म हुआ और शहीद कर दिया। हमारा मसलक ये है, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने मदीने में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया हक, मक्का पहुँच कर जो राय कायम की इज्तिहाद किया हक, मक्का से निकलते हुए जो राय और मौक़िफ़ इख्तियार किया जो इज्तिहाद किया हक, करबला में रास्ते में मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर पहुँचने पर जो मौक़िफ़ इख्तियार किया हक, और फिर उसके बाद आगे पहुँच कर लड़ने का फैसला किया हक, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला तमाम मकामात पर हक हैं, ऐन हक हैं, उनकी मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है, खत्म बात। और जो उनसे नफरत करता है उस पर अल्लाह की लानत है, जो उनको कत्ल करने वालों से मोहब्बत करता है उस पर भी अल्लाह की लानत है। अच्छा ये अकीदा सिर्फ मेरा नहीं है, बस मुख्तसर बात यह है के इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हम उनके मुकल्लिद हैं, उनसे लेकर आज तक शेखुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद तकी उस्मानी दामत बरकात हूँ तक, जो हमारे इस वक्त तो बड़े वही हैं, इस मौजू पर जो कुछ लिखा जो फैसले किए हम उन्हीं पर कायम हैं। अकाबिर का मौक़िफ़ हमारा मौक़िफ़ है, हज़रत गंगोही ने, रशीद अहमद गंगोही ने रहमतुल्लाह ने जो कुछ लिखा फतावा रशीदिया में बसर तस्लीम, तो हम तो मानने वाले हैं ना भाई, हम अकाबिर के मसलक पर हैं,
मौलाना अब्दुल अजीज परहारवी ने जो कुछ लिखा मानते हैं, सही लिखा। और पहले चले जाए इब्ने तैमिया ने, इमाम गजाली ने जो कुछ लिखा पढ़ेंगे नहीं, ना ये बताएंगे उन्होंने क्या लिखा, हाथ रख देंगे, पता चल जाए किसी को तावील करेंगे, दाएं बाएं घुमाएंगे लट्टू की तरह उसको। अच्छा वो सारे एक नंबर लोग थे, ये तक उस्मानी तक जितने हैं दामन पर खातून तक, ये जो नाम लेकर कहानियां डालने वाले हैं ना, ये दो नंबरियां करते हैं। उन्होंने सीधी सीधी बातें की, बिल्कुल एकदम सीधी बातें की। अल्लामा खालिद महमूद ने मुहर्रम की 10 रातें लिखी है किताब, लाहौर से छपी है, ले लें। 10 दिन मजलिस पढ़ी है मानचेस्टर में उन्होंने, मौला ने उधर रुख नहीं करेंगे। मौला तकी उस्मानी ने फतावा उस्मानिया में जो कुछ लिखा है, जो फतवा दिया है इस मौजू पर, पूरे इस वाक़े पर और उस वक्त के हाकिम पर, उस पर जो तारीख इल्ज़ाम लगाती है उस पर अब तस्लीम करते हैं, बताएंगे नहीं लोगों को, बिल्कुल नहीं बताएंगे। और जो बताएगा उसको गालियां देंगे, ये क्यों बता रहे हो तुम, मैं आपको बताता भी नहीं, फिर जाओ। गालियां तो वैसे ही पढ़ रही है, अब वैसे ही नहीं बताता, वक्त भी बहुत हो गया। तो भाई मौला खैर मोहम्मद जलंधरी रहमतुल्लाह अलैह ने खैरुल फतावा में जो फतवा दिया, हमारे तो मोहसिन है, हमारे तो बुजुर्गों के उस्ताद है, हमें तो फैज़ ही वहीं से मिला है। वो अलग बात है कि वो फैज़ आजकल बंद हुआ हुआ है, उनकी औलाद की वजह से नहीं, वो तो हम उनकी औलाद के जूते भी सर पे रखने को तैयार हैं, काबिल एहतराम है हमारे लिए, उनकी वजह से नहीं, कई जड़ी बूटियाँ हैं और फैज़ बंद हो गया, कलक है हमें, अल्लाह करे फैज़ खुल जाए, रुकावटें दूर हो जाए। हमारे बुज़ुर्गों की औलादें हैं और हम तो उनसे मोहब्बत करते हैं, वो भी करते हैं, उनसे ना कोई गिला है ना उनको हमसे कोई गिला है, वो दरमियान में जड़े बिचोले होते ना, शटल कॉक इो इो इनार हुसैन को पटिया रज़ी अल्लाह तआला धोखा दिया और उन्होंने ऐलान किया, कद खज़लत नाशियतुना, मेरे दोस्तों ने मेरे साथियों ने मुझे रुसवा किया, झूठ बोला। ये खत तुमने नहीं लिखे, एक एक खत उठा के दिखाया और उन्होंने वो काम किया, वो खत भी सारे जला दिए, मुद्दा ही मुकाओ को एविडेंस ही ना हो, मुद्दा ही मुका दिया कि कोई चीज मिले ही ना कि किसने खत लिखा था, किसने क्या झूठ बोला था। तो बस भाई हमारा मौकफ वही है जो उलमाए देवबंद अहले सुन्नत वल जमात का मौकफ है, जो सैयदना हुसैन का मौकफ है वही हमारा मौकफ है, वो पढ़ लें, जरा हिम्मत करें। मैं कितनी किताबें आपको सुनाऊं, जो सैयदना हुसैन का मौकफ है मदीना से लेकर करबला तक उसको पढ़ लें। और उसके बाद आखिरी बात यह है कि जो मौकफ सैयदना हुसैन के बेटे सैयदना ज़ैनुल आबिदीन का है, 23 बरस के थे, 23-24 बरस के बच्चे नहीं थे जब करबला में थे, उनके दो बेटे भी थे, शादीशुदा थे, वो हाकिम वक्त के मरने के बाद 35 बरस तक जिंदा रहे हैं। उन्होंने किसको मुजरिम करार दिया, किसको नामजद किया, कौन है मेरे बाप का कातिल, मेरे दादा का कातिल कौन है, बड़ो ये इसने नकल किया, मौलाना मोहम्मद नाफे ने, अल्लामा खालिद महमूद ने नकल किया है, पढ़ लो, और तारीख की बड़ी किताबों से नकल किया है। तो जो मौकफ सैयदना हुसैन के बेटे का है वो मेरा है, इसलिए कि वो चश्मदीद गवाह है, उस बाकियात करबला है, वो मौके का गवाह है। आप जहां बैठ के कहते चौक पे ये हो गया, भाई मैं जब तक चौक पे जाके वहां की गवाहियां नहीं लूंगा, आजकल तो फ्रांसिक भी साथ है ना, फ्रांसिक टेस्ट होते हैं, तो मैं उस वक्त तक बात को नहीं मानूंगा, मैं तो मौके के गवाह को मानता हूं कि सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे सैयदना ज़ैनुल आबिदीन ने किसको कहा कि मुजरिम है, पढ़ो। उन्होंने हुकूमत को तस्लीम कर लिया, मैंने तो नहीं किया। सैयदा ज़ैनब सैयदना हुसैन की हमशीरा हैं, उन्होंने क्या कहा, किसके घर रही, कहाँ जिंदगी गुजारी, कहाँ फौत हुई, वो जो फरमाती हैं वो तमाम किताबों में जो हमारी अहले सुन्नत की हैं, जो अहले सुन्नत की अपोजिशन की किताबें हैं सब में मौजूद है, बयानात मौजूद हैं। सैयदना हुसैन की बेटी सैयदा सुकैना जो फरमाया उन्होंने तमाम किताबों में मौजूद है।
जिस जिस को उन्होंने दुश्मन करार दिया, कातिल करार दिया, हम भी उसी को करार देते हैं। हमारी अपनी कोई तहकीक है ही नहीं, अपना कोई मसलक है ही नहीं। मेरा मेरे बुजुर्गों का मसलक वही है जो सैयदना हुसैन का है, जो सैयदा जैनब का है, जो सैयदा सुकैना का है, जो सैयदना जैनुल आबिदीन का है, और जो आज तक उम्मत में मुतवातिर चला आ रहा है उलमाए हक्का मौला तकी उस्मानी तक। फतावा पढ़ लें, मुफ्ती रशीद साहब का भी अफसर में फतावा पढ़ लें। इधर दार उलूम देवबंद के जितने भी फतावा आए हैं इस उन्वान पर, हम फतवे पर अमल, इसलिए कि भाई हम तो नहीं को दावा करते कि हमको आलम है, हम तो जो उलमा मुस्तनद हैं, जो हमारे बड़े हैं, हम उनकी बात को मानते हैं, हम तो उनके पीछे चलते हैं, उनकी इतबा करते हैं, इसलिए कि हमें यकीन है कि हमारे अकाबिर और बुजुर्ग हमें कभी गुमराही की तरफ लेकर नहीं गए न जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका।